to one and all. I think Professor Anand Prakash sir is already here. Can we, sir, can we start the next session or wait for 2-3 minutes, sir? Why will you wait? Anjali, you start. Sir is there? Yes, sir. Sir has joined, sir. He joined half an hour back. Morning, sir. Good morning. You all to the second session of the last day of 2 weeks refresher course on cinema, society and education organized by IQ Ram Sanatan College and Teaching Learning Center Ramanujan College. For the session on psychological exploration in literature and cinema, narrative for education, we have with us Professor Anand Prakash. Professor Anand Prakash is Professor and Head, Department of Psychology, University of Delhi, former Dean, International Relations, Humanities and Social Sciences. Sir has a PhD from Allahabad University on the study of organizational socialization of industrial workers. Professor Anand Prakash has a teaching research experience of more than 38 years. Sir specializes in organization behavior, psychology of human resources and qualitative research methodology, applied social psychology, appreciating diversity, psychology at the margins. To his credit, sir has more than 50 research publications in renowned national and international journals. Professor Anand Prakash has supervised more than 25 PhD students and more than 7 MD students, and about 5 to 6 students are already under his supervision at present. Sir has been bestowed upon a number of honors and awards. In 2013, Professor Anand Prakash was honored Fulbright Nehru Educational Administrator Seminar. Professor Anand Prakash is the visitor nominee to Jawaharlal Nehru University for their School of International Studies since 2014. Sir is a member of task force constituted by HRD Ministry to develop proposal of internalization of school education since 2016. Sir has been chairman and member of governing body of many colleges in University of Delhi in the past, like Ramjas College, Sri Ram College of Commerce, Galgi College, to name a few. Professor Anand Prakash is a member of committee constituted to examine MOU proposals for University of Delhi. Since 2016, sir is the member course restructuring of psychology courses of undergraduate and postgraduate courses. Sir is the member of task force FIUP established for development of conceptual framework of FIUP. Sir is the member of academic council since 2009. Professor Anand Prakash is the VC nominee and member Departmental Research Committee, Department of Social Work since 2015. Sir is the member Curriculum Committee, CBSE, Government of India since 2013 and Chairman of Committee for Developing National Aptitude Test for Class 9 since 2015. On a personal note, I would like to add with his permission that it is always a pleasure to listen to his deliberation, and sir relates the day-to-day aspects of the life in a very interesting manner to the hard core concepts of research and his areas of specialization. I welcome you, sir, on behalf of IQSE Atmaram Sanatan Dharm College and TLC Ramanujan College, and really thankful, sir, that you have spared your valuable time for this particular session. I request Principal sir if he would like to add some words here, sir. Sir, namaskar. Namaskar. Sir, ko hi sune aap log abhi to. Main baad mein kuch bolunga. Aur main to itna hi bolunga ki vishay bahut vyapak hai. और सबके दिमाग के तार झनझनाने वाले मैं इतना ही अभी कहूंगा, बाद में बाकी बोलूंगा। सर आपका स्वागत है, हार्दिक अभिनंदन, आप अपना व्याख्यान शुरू करें। थैंक यू सर, ओवर टू यू नाउ सर। थैंक यू, बहुत बहुत धन्यवाद प्रोफेसर ज्ञानतोष जी और डॉक्टर अरविंद जी और इस गोष्ठी या इस
रिफ्रेशर कोर्स के समस्त आयोजक डॉक्टर विनीता, डॉक्टर अरविंद। विषय बहुत ही सामयिक है और जैसा प्रोफेसर ज्ञानतोषी ने कहा कि बहुत ही व्यापक है। अब इस विषय में एक पक्ष को चुन करके थोड़े बहुत बात करने का विचार है मेरा। इसमें जो मुख्य बात मैं आपके सामने रखने का प्रयास करूंगा कि जो शिक्षा की आधुनिक अवधारणा अभी बन रही है, उस आधुनिक अवधारणा में सिनेमा और साहित्य दोनों, साहित्य मैंने अपनी तरफ से जोड़ लिया है क्योंकि सिनेमा भी कुछ अर्थों में एक तरह का आर्ट है, लिटरेचर भी एक तरह का आर्ट है, तो दोनों शब्दों का प्रयोग मैं इंटरचेंजेबली करना चाहूँगा। इसके पहले मुझे अवसर मिला था, मैं अपने पूर्व वाले बहुत विद्वान वक्ता को सुन रहा था और इसलिए कि मुझे अक्सर ऐसा लगने लगता है कि मुझे इस विषय पर कुछ खास आता नहीं है, तो जहाँ से भी कुछ जानने और सुनने का अवसर मिलता है मैं उस विषय पर जानने के लिए, तो मैंने पहले ही लॉग इन कर लिया था। मैं जो इसके मूलतः तीन और चार पक्षों के बारे में बात करेंगे कि शिक्षा का क्या आधुनिक प्रारूप है और सिनेमा और साहित्य कैसे उसमें अपना योगदान दे रहा है, इसके ऊपर मुख्य रूप से चर्चा करेंगे। समाज शब्द का भी प्रयोग है इसके शीर्षक में एंड आई वुड आल्सो लाइक टू इनवाइट द इंडल्जेंस ऑफ ऑल द पार्टिसिपेंट्स दैट हाउ डू वी डिफाइन अ हेल्दी एंड अ बैलेंस्ड सोसाइटी एंड देन हाउ दिस एजुकेशन कैन बी यूज्ड एज अ टूल। तो मेरे हिसाब से सिनेमा, साहित्य और शिक्षा, ये तीनों समाज के निर्माण के उपकरण हैं। दे आर द इंस्ट्रूमेंट्स थ्रू विच सोसाइटी इज क्रिएटेड। और साहित्य, सिनेमा या सिनेमा एक खास तरह का आख्यान है, आई वुड कॉल इट इट्स नैरेटिव ऑन सेल्फ लाइफ। तो इसमें कैसे इसकी अपील एक तरह से हो जाती है, और मैं जो आपके साथ अपने विचार साझा करने जा रहा हूँ उसमें काफ़ी योगदान उन अनुभवों का है जो हम लोगों ने यहाँ दिल्ली विश्वविद्यालय के मनोविज्ञान विभाग में कुछ पाठ्यक्रमों में इसको शामिल किया है, और हम में से कुछ लोग विभाग के इसका बहुत अलग तरह से एक पेडागॉजिकल डिवाइस की तरह से इसका प्रयोग करते हैं, और उस प्रयोग और शिक्षा के जो परिणाम उसमें निकले हुए हैं उसका क्या अनुभव है वो भी आपके साथ साझा करूंगा कि कैसे जो है ये सिनेमा कुछ होने की संभावनाओं को उद्दीप्त करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं कि सिनेमा अगर एक आर्ट है तो इस आर्ट का क्या रूप है, आर्ट कहते किसको है, और इसमें कुछ विचारकों का मानना है कि सिनेमा एक दर्पण है, इट इज अ मिरर रिफ्लेक्टिंग रियलिटी। एक विचार एक तरह के चिंतन करने वाले या एक तरह के लिखने वाले मानते हैं कि सिनेमा रियलिटी को या वास्तविकता को परावर्तित करने का एक दर्पण है। दूसरा ग्रुप ये मानता है कि सिनेमा एक तरह का लैम्प है, इट इज़ अ लैम्प प्रोजेक्टिंग इट्स ओन रियलिटी। ये एक तरह का लैम्प है, एक तरह का प्रकाश पुंज है जो अपनी रियलिटी खुद प्रोजेक्ट करता है, प्रक्षेपित करता है, उसको आगे बढ़ाता है। एक दूसरा विचार है, और इसी अलग अलग विचार के हिसाब से अगर आप देखेंगे तो सिनेमा को शायद ज़्यादा प्रभावी ढंग से देख सकते हैं। तीसरा विचार ये कहता है कि सिनेमा एक ऐसा उपकरण है, एक ऐसा टूल है जो असेंशियली प्रगतिवादी है, प्रगतिशील है, और यह पढ़ाता भी है और इंडॉक्ट्रिनेट भी करता है। तो ये एक इम्पॉर्टेंट पार्ट है कि सिनेमा इज अ टूल टू टीच एंड इंडॉक्ट्रिनेट सर्टेन काइंड ऑफ अंडरस्टैंडिंग इन द माइंड ऑफ द ऑडियंस, इन द माइंड ऑफ द लर्नर। ये जो तीन चार शिक्षा को लेकर के
मॉडल हैं, प्रारूप हैं, जबकि ये चौथा विचार विचारकों का समूह कहता है कि बेसिकली आर्ट और सिनेमा एक रिकॉर्ड है जो हमारे अंदर इमोशन और फीलिंग वो प्रकट करता है जो इसके निर्माताओं के मन में उपजी होती है. सिनेमा इज अ रिकॉर्ड एसेंशियली एक्सप्रेसिंग द इमोशंस एंड फीलिंग्स एंड द स्टेट ऑफ माइंड ऑफ एन आर्टिस्ट. एक जो इसमें विभिन्न तरह के सिनेमा किसकी कृति है, वो इस कलाकार की कृति है, डायरेक्टर की है, प्रोड्यूसर की है, टेक्नीशियंस की है, फोटोग्राफर की है, ये अलग. मैं मानता हूँ कि ये एक कलेक्टिव, जैसा इसके पहले वाले भी लेक्चर में आपने सुना कि एक तरह का एक कलेक्टिव एक्सप्रेशन है जो इसमें जाता है. और इसका बहुत डिटेल्स है, अगर आपको वर्णन पढ़ना है तो एम एच अब्राहम की किताब है 1958 की, द मिरर एंड द लैम्प, जहाँ से आप इसको ज़्यादा विस्तार से पढ़ सकते हैं. मैंने सिर्फ इसका एक जिस्ट बताया है कि तीन चार विचार की धाराएं चलती हैं और इसमें सिनेमा और शिक्षा दोनों समाज के को निर्मित करने के उपकरण हैं और ये अलग अलग तरह से उसको कंट्रीब्यूट करते हैं, उसको अलग अलग तरह से बताते हैं. लेकिन मेरे हिसाब से दोनों, शिक्षा और सिनेमा, दोनों उपकरण एक अर्थ की रचना करने के बहुत प्रभावी उपकरण हैं. ये व्यक्ति के जीवन में व्यक्तिगत स्तर पर, उसके सामाजिक स्तर पर, राजनीतिक स्तर पर, अनेक स्तरों पर एक नए तरह का अर्थ निर्माण करते हैं, जिस अर्थ की साझेदारी समाज को संगठित और सुव्यवस्थित करने के लिए बहुत आवश्यक है, जिसको कि साइकोलॉजी में हम लोग कहते हैं कि ये एक इंटर सब्जेक्टिव स्पेस या इंटर सब्जेक्टिव मीनिंग क्रिएशन के टूल्स हैं. दीज आर द टूल्स विच आर यूज विच आर लिवरेज टू क्रिएट इंटर सब्जेक्टिव मीनिंग विच इज शेयर्ड बाय लार्ज नंबर ऑफ पीपल इन द सोसाइटी. तो ये एक तरह की, ये मेरे आधारभूत इसको लेकर के जो धारणा है कि सिनेमा एक आर्ट है और एजुकेशन और सिनेमा दोनों अर्थ का निर्माण करने में, मीनिंग का निर्माण करने में एक महत्वपूर्ण भूमिका अदा करते हैं और ये महत्वपूर्ण भूमिकाएं समाज को संगठित, समाज को व्यवस्थित और समाज में सहयोगिता की भावना, मीनिंग के आधार पर सहयोगिता की भावना लेकर के उसको आती है, उसको उसका निर्माण करती है. अगर आप देखें तो ये जो वर्तमान शताब्दी है, 21वीं शताब्दी, ये डिजिटल टेक्नोलॉजी और मार्केट फिक्शंस की टेक्नोलॉजी है और इसमें ये ज़रूरी है कि हम उन अर्थों को या उन कहानियों को समझें और ये कहानियाँ किस तरह से हमारे पास आती रही हैं. हमारे पास जितनी कहानियाँ आती रही हैं, सिनेमा और एजुकेशन उसमें महत्वपूर्ण योगदान दिया है. ये एक्चुअली हम में से बहुत सारे लोग मानते हैं कि मनुष्य जो है वो इतिहास का निर्माण करता है, बल्कि एक्चुअली एक विचारक मानते हैं, बहुत सारे विचारक ये मानते हैं कि मनुष्य इतिहास का निर्माण नहीं करता है, मनुष्य एक्चुअली कहानियों का निर्माण करता है और वो कहानियाँ उसके इर्द गिर्द घूमती रहती हैं और उसी में जीवन और समाज और व्यवस्था आगे बढ़ती रहती है, समय बीतता रहता है. तो चाहे आप स्टोन एज से ले लें, प्रस्तर काल से ले लें, स्टोन एज से सिलिकॉन वैली एज तक, सब जगह सिर्फ एक तरह की कहानियाँ हैं, एक तरह के अर्थ की सत्ता अलग अलग समय पर अलग अलग काल में अर्थ की सत्ता स्थापित होती चली आ रही. अब ये देखें कि शिक्षा अपने एक मूलभूत व्यवस्था में हमारे संज्ञान को, हमारे मन को, मन का जो कॉग्निशन है, जो संज्ञान है, उसको उद्दीप्त करता है, जबकि सिनेमा एक तरह से हमारे संवेग को उद्दीप्त करता है, संज्ञान और संवेग दोनों को उद्दीप्त करता है. एजुकेशन करते समय आप ये ध्यान दीजिए कि शायद ही कभी आपको शिक्षा प्राप्त करते समय आहा एक्सपीरियंस आता है, क्या वंडरफुल नॉलेज है, जबकि सिनेमा देखते समय ये एक्सपीरियंस बहुत ज़्यादा कई बार अनुभव किया जाता है कि क्या बढ़िया सिनेमा है, कितनी बढ़िया उसने बात बताई है और कितना उसने एक तरह से जटिल चीज़ को समझाया है. हमने अपनी कक्षाओं में सिनेमा के जो बहुत सारे खंड हैं, बहुत तरह के सिनेमा का इस्तेमाल किया है
और साइकोलॉजी विषय में ये बहुत डोमिनेंट एक पैराडाइम की तरह से इमर्ज कर रहा है। शिक्षा देखिए तो शिक्षा एक तरह का ऑर्गेनाइजेशनल एजुकेशनल मैकेनिज्म है और जिसको कि भारतीय परंपरा में परिभाषित किया गया है सा विद्या या विमुक्त है कि किस तरह से ये हमें सेंस ऑफ लिबरेशन या फीलिंग ऑफ लिबरेशन क्रिएट करती है। लेकिन इसके पहले ये इम्पॉर्टेंट होगा जान लेना कि हम थोड़ी सी शिक्षा की प्रक्रिया व्यवस्था की जान कर लें कि ऐतिहासिक दौर से शिक्षा किन किन तरह के प्रक्रमों से गुजरी हुई। आप मानते हैं इसके ऊपर जो विचारक हैं कि शिक्षा मूलतः तीन तरह के उसके ऐतिहासिक चरण हैं। पहला चरण शिक्षा ज्ञान का था जहाँ की ज्ञान माना जाता था कि जब तक आपने शास्त्र नहीं पढ़े हैं और तर्क भाष्य और टीका के माध्यम से उसको नहीं समझा है तब तक आप ज्ञानी नहीं है। वहां पर आप ध्यान दीजिए कि ज्ञान इज इक्वल टू द नॉलेज इज इक्वल टू स्क्रिप्चर्स इनटू लॉजिक एंड कमेंट्रीज। दैट वाज द वन डेफिनेशन ऑफ नॉलेज। और बहुत लंबे समय तक शिक्षा शास्त्र का पाठ करने में, शास्त्र का श्रवण करने में, शास्त्र का मनन करने में, शास्त्र पर भाष्य लिखने में, टीका लिखने में, इसके ऊपर उस शिक्षा को माना जाता था। उसके बड़े सारे तरह के प्रिस्क्रिप्शंस हैं कि व्याकरण पढ़ने में 12 वर्ष लगता है, ज्ञान पाठ करने में इतना समय लगता है, पर मूल अवधारणा में शास्त्र का विवेचन, व्याख्या और उसकी अथॉरिटी थी, अथॉरिटी ऑफ स्क्रिप्चर, और उसी को नॉलेज माना जाता था। फिर दूसरी अवस्था है जिसमें कि ज्ञान को माना जाने लगा कि ज्ञान एक तरह का अनुभवात्मक प्रदत्त है, जो एक्सपीरियंशियल रियालिटी है, और अगर इसको मैथमेटिक्स के सामने, क्योंकि मैथमेटिक्स एक तरह की सेकुलर लैंग्वेज, तो अगर नॉलेज को हम एम्पिरिकल वर्ल्ड से या एम्पिरिकल डेटा के साथ मैथमेटिकल फॉर्मुलेशन या मैथमेटिकल कैलकुलेशन करें तो हमें जो ज्ञान प्राप्त होगा वह ज्ञान बहुत ही व्यापक और बहुत ही श्रेयस्कर होगा। दैट विल बी वेरी क्रेडिबल नॉलेज इफ वी आर कंबाइनिंग द एम्पिरिकल एविडेंस, जिस पर साइंस का पूरा विकास हुआ, साइंस विकसित हुई उसमें अनुभवात्मक प्रदत्त इनटू मैथमेटिक्स, इन दोनों के कॉम्बिनेशन से, क्योंकि इससे ये लगा कि चूंकि मैथमेटिक्स एक भाषा है, मैथमेटिक्स एक लैंग्वेज है, और वो लैंग्वेज सार्वभौम भाषा है, क्योंकि चार का अर्थ चार ही होता है, चाहे आप इस देश में हो या किसी दूसरे देश में हो, एक संस्कृति में हो या किसी और संस्कृति में हो। तो ज्ञान को शास्त्र से परे ले जाकर के अनुभव वर्ल्ड। और जो तीसरी अवस्था है, और ये महत्वपूर्ण है इस अवस्था के ऊपर हमारा ध्यान देना, क्योंकि आज वर्तमान समय में हम शिक्षा की इसी अवस्था में हैं और यही अवस्था सिनेमा को या साहित्य को प्रासंगिक बनाती है। और ज्ञान की जो तीसरी अवस्था चल रही है, इसके मैं कुछ और भी उदाहरण दे करके अपनी बात को समर्थन देना चाहूँगा कि ज्ञान का अब अर्थ हो गया है कि अनुभव, संवेदना और संवेग। तो ज्ञान क्या है? ज्ञान इज इक्वल टू, नॉलेज इज इक्वल टू एक्सपीरियंस इनटू सेंसिटिविटी इनटू इमोशंस। सो अगर आप कोई चीज, आप इसको देखें और इसका एक व्यवहारिक रूप देखें, और आप अगर अध्यापक हैं तो अपनी क्लास में कोई प्रश्न पूछ करके देखें, और वह प्रश्न अक्सर स्टूडेंट ऐसे उत्तर देते हैं कि आई फील दिस इज राइट और दिस इज रॉन्ग। ये जो, तो मुझे जब ये बार बार ये उत्तर देने का तरीका विद्यार्थियों का मेरे मन में मेरे सामने आने लगा, तो मैंने विचार करना शुरू किया और सोचना शुरू किया कि भाई क्या फीलिंग ही हमारी अल्टीमेट क्राइटेरिया है? इज इट दी अल्टीमेट क्राइटेरिया ऑन द बेसिस ऑफ विच वी आर गोइंग टू थिंक, वी आर गोइंग टू रिलेट, वी आर गोइंग टू अंडरस्टैंड? क्योंकि शिक्षा के उद्देश्यों में अगर आप देखें तो शिक्षा के जो अनेक उद्देश्य शिक्षाविदों ने स्थापित किए हुए हैं उसमें है अंडरस्टैंडिंग, एनालिसिस, सिंथेसिस, जजमेंट, डिस्क्रिमिनेशन, डिस्क्रिमिनेट करना बिटवीन गुड एंड बैड, राइट एंड रॉन्ग, एडिक्वेट एंड इनएडिक्वेट। तो उसको माना जाता था कि वह व्यक्ति शिक्षित है जो इस तरह की मेंटल कैटेगरीज का स्वाभाविक रूप से इस्तेमाल कर लेता है कि नहीं ये उचित है या अनुचित है, ये राइट है या रॉन्ग है। डिस्क्रिमिनेशन करने की क्षमता को बहुत सारे विद्वानों ने शिक्षा का उद्देश्य माना है,
और इसको लिया हुआ है। और हमारी ये जो आधुनिक शिक्षा है, वर्तमान शिक्षा है, शिक्षा व्यवस्था है, इसका बहुत सारे उदाहरण आपके सामने हैं, मैं उनको ले आना चाहूंगा। वह इसी अनुभव, संवेदना और संवेग का मिला हुआ स्वरूप है। और अगर कोई शिक्षक कोई ज्ञान को उनके अनुभव के करीब विद्यार्थियों के ले जा सके, उनकी सुप्त संवेदनाओं को उद्दीप्त कर सके और उसके अराउंड पॉजिटिव फीलिंग्स क्रिएट कर सके, तो वह बात विद्यार्थियों को ज्यादा बेहतर समझ में आती है। अगर आप सिर्फ एक ज्ञान शास्त्रीय मीमांसा उसकी कर देंगे और उसके साथ वो इमोशनली कनेक्ट नहीं हो रहा है, तो अक्सर ये विद्यार्थी प्रतिक्रिया देते हैं कि ये बात मेरी समझ में नहीं आई। और आप ये देखिएगा कि आधुनिक दौर में बहुत सारी फिल्में जिनका जिक्र हो रहा है, वो इसी तरह की, चाहे आप थ्री इडियट्स की बात कर लें, थ्री इडियट्स में जो पूरा का पूरा नैरेटिव है, वो इसी अनुभव, संवेदना और संवेग को आधार बना करके शिक्षा में लक्ष्य तलाश करने की, दिशा तलाश करने की बात का कहता हुआ नैरेटिव है। अगर वो बात अपील कर रही है कि थ्री इडियट में एजुकेशन को एक समझने, नई दृष्टि उसने समझने के लिए दी, तो अगर उसको सूत्र रूप में आप देखना चाहते हैं, तो नॉलेज इज इक्वल टू एक्सपीरियंस इनटू सेंसिटिविटी इनटू इमोशंस, दैट इज व्हाट। और हमारी आधुनिक शिक्षा, और ये हमारे अंदर एक तरह की साझे की मीनिंग क्रिएट करती है। अब यहां पर ध्यान देने की बात यह है कि अनुभव, अब देखिए कि इसमें अनुभव क्या है, संवेदना क्या है और संवेग क्या है। अनुभव जो हम किसी चीज घटना के आधार पर उसको ग्रहण करते हैं, लेकिन यहाँ पर एक इम्पॉर्टेंट बात है, एक साइकोलॉजिस्ट नोबल लॉरेट हैं जिनको इकोनॉमिक्स का नोबल प्राइज 2002 में मिला, आप उनका नाम जानते हैं, कानेमैन। कानेमैन ने बड़ा एक छोटा सा बहुत सरल सुंदर प्रयोग करके एक बहुत महत्वपूर्ण, मैं प्रयोग के विस्तार में नहीं जाऊंगा, वो शायद बहुत प्रासंगिक नहीं होगा। ही कंडक्टेड एन इम्पॉर्टेंट एक्सपेरिमेंट, और उस एक्सपेरिमेंट के बेसिस पर उन्होंने बताया कि हमारा जो सेल्फ है, हमारा जो स्व है, या जो हम अपने बारे में जो कुछ भी हम समझते हैं, वह दो तरह का होता है। एक हमारा है अनुभवी सेल्फ, विच इज अ कॉल द एक्सपीरियंस्ड सेल्फ, एक्सपीरियंशियल सेल्फ, और दूसरा है हमारा आख्यान वाला सेल्फ, जो नरेटिंग सेल्फ है। और आप ध्यान दीजिएगा कि हमेशा इन दोनों के बीच में एक गैप रहता है, लिफ्ट लाइफ लिफ्ट एंड लाइफ टोल्ड, जिंदगी वो जो जी जाती है और जिंदगी वो जो बताई जाती है। अनुभव जो किया जाता है और अनुभव जो बताया जाता है, वह हमेशा एक जैसा नहीं होता है। और इसी बात को उन्होंने कहा कि हमारा एक एक्सपीरियंशियल सेल्फ है, अनुभविक स्व, और दूसरा है हमारा आख्यान वाला स्व, जो नरेटिंग वाला सेल्फ है। और ये जो आख्यान वाला स्व है, ये प्रकट है, अभिव्यक्त है, वो बताता है कि एक्चुअली में क्या हुआ। और यहाँ पर ध्यान देने की बात है कि अक्सर नरेटिव सेल्फ में जो बताया जा रहा है, वह हमेशा वो नहीं होता है जो अनुभव किया गया हो, क्योंकि अनुभव साइलेंट रहता है। डिसीशन मेकिंग करते समय, निर्णय लेते समय, किसी बात का विस्तार से फैसला करते समय, आप अक्सर अपने नरेटिंग एक्सपीरियंसिंग सेल्फ को इग्नोर करते हैं, और जो आख्यान वाला, जो बताने वाला है, जो लाइफ टोल्ड वाला सेल्फ है, उस सेल्फ के ऊपर ज़्यादा जोर देते हैं। और यहाँ पर एक एलिमेंट फिक्शन का भी आता है, उसमें कुछ चीज़ें हमारे अपने अनलिफ्ट पार्ट भी होते हैं, जो लिफ्ट नहीं किए गए हैं, जो जिए तो नहीं गए हैं पर बताए जा रहे हैं, हम उसको उस तरह से नहीं जी पाए हैं जिस तरह से हम जीना चाहते हैं, पर बताते समय हम उसको वैसे बताते हैं जैसे कि वो जिए गए हैं। और यहीं पर एक चीज आती है जिसको हम कहते हैं कि ये फिक्शनल एलिमेंट है हमारे, एक गल्प का एलिमेंट है, और दुनिया का इतिहास इस बात का गवाह है। आप भी ध्यान देकर के सुनिएगा, मैं कुछ सरल उदाहरण भी आपको दूंगा कि कल्पनाओं ने, फिक्शन ने, गल्प ने मनुष्यों को ज्यादा संगठित किया है, ज्यादा ऑर्गेनाइज किया है, ज्यादा कोऑपरेशन दिया है। अगर आपको मेरी बात पर भरोसा नहीं है, तो आप पिछले चुनाव याद कर लीजिए। पिछले चुनाव में जितना भी कुछ नरेट किया गया, जितना भी बताया गया, वह एक तरह के फिक्शन के अराउंड था। और हमेशा से, चाहे वो धर्म ने अपने आप को संगठित किया हुआ हो,
विचारधाराओं ने अपने आप को संगठित किया हो, कम्युनिज्म, सोशलिज्म, लिबरलिज्म, डेमोक्रेसी, जितना भी उसने संगठित किया हो, वो एक तरह के फिक्शनल रियलिटी के अराउंड अपने आप को ऑर्गेनाइज और कोऑपरेट करता है। तो ये जो हमारा नरेटिंग सेल्फ है, ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, क्योंकि इसी से एक इंटर सब्जेक्टिव नेटवर्क ऑफ मीनिंग क्रिएट होता है। दिस फिक्शन help us organize, and education play a very important role in creating, in generating, in cobbling up the intersubjective network of a meaning, and that's very important to remember. यहाँ पर एक important और महत्वपूर्ण बात है कि ये शिक्षा तीनों तरह की realities के बीच में हमें यात्रा करने का मार्ग बताती है, उस पर हमको ले जाती है, और कैसे फिक्शन के अराउंड ऑर्गेनाइजेशन एंड कोऑपरेशन क्रिएट किया जाता है कि ऐसा अगर आप करेंगे तो आपको ये प्राप्त होगा। फ्यूचर का एक प्रोजेक्शन होता है, एक स्वप्नदृष्टा भाव होता है उसमें, और ये हमें एक्साइट करता है, क्योंकि अगर जो कुछ रियलिटी है, और शिक्षा हमेशा लगातार अपनी रियलिटी को चैलेंज करने का उपकरण है, वो हम जो हैं वो ना हो करके हम कुछ और हो सकते हैं, इन संभावनाओं को लगातार बताते रहने का नाम ही शिक्षा है। तुम अभी आज ये हो और ये हो सकते हो, ऐसा शिक्षा से प्राप्त हो सकता है, इसका विचार शिक्षा करती रहती है। और तीनों तरह की रियलिटी, ऑब्जेक्टिव रियलिटी, सब्जेक्टिव रियलिटी और इंटर सब्जेक्टिव रियलिटी, ये है, ये ऑब्जेक्टिव रियलिटी है, इसका ज्ञान कराती है, तुम ऐसा सोचते हो, ये सब्जेक्टिव रियलिटी, इसका ज्ञान कराती है, और क्या शेयर्ड रियलिटी है, क्या हमारी इंटर सब्जेक्टिव रियलिटी है, इसका ज्ञान कराती है। जैसा इंटर सब्जेक्टिव रियलिटी का क्या अर्थ है, इसका मैं उदाहरण दे दूं तो राष्ट्र, धन, संपदा, सुख, ये सारे के सारे इंटर सब्जेक्टिव रियलिटीज के पार्ट हैं। हम सभी जानते हैं कि रुपया हम खा नहीं सकते हैं, पर रुपया महत्वपूर्ण है, धन महत्वपूर्ण है। जैसे ही आप वो रुपया लेकर के किसी और देश में जाते हैं जहाँ करेंसी नहीं चलती है, तो रुपया बेकार हो जाता है, रुपया खा करके पेट नहीं भरता है। तो इसको इंटर सब्जेक्टिव रियलिटी इंपॉर्टेंट तरह से मानते हैं, और जब इसको दिखाते हैं, जैसे आप एक फिल्म याद करिए, रुका हुआ फैसला, हमारा ख्याल है कि आप लोगों ने देखा होगा कि 12 एंग्री मैन, जो उसका अंग्रेजी वर्जन है, इन दोनों का प्रयोग हम रियलिटी के डिफरेंट शेड्स, एक ही रियलिटी अलग अलग व्यक्ति अलग अलग दृष्टिकोणों से कैसे देखता है, इसको फिल्म में बहुत प्रभावी ढंग से, बहुत खूबसूरती से दर्शाया गया है, और ये एक तरह का नैरेटिव क्रिएट करती है, और हमें शायद सेंसिटाइज करती है कि हम जो जानते हैं वह पूरा का पूरा सच नहीं है, क्योंकि हम जो जानते हैं वो एक तरह के दृष्टिकोण से देखा हुआ है, दूसरे तरह के दृष्टिकोण से देखने की भी संभावना है। ये एक तरह की डिवाइस है, और जब इस बात को हम सिनेमा में लेकर के आते हैं तो इसको नाम दिया जाता है कि एक तरह की अथॉरिटेरियल डिवाइस है, एक तरह की सिनेमैटिक डिवाइस है, और इस सिनेमैटिक डिवाइस से एक तरह का आख्यान क्रिएट हो रहा है। और ये दोनों तरह से, अब इसके ऊपर विवाद है कि जैसा पहले भी कहा गया कि सिनेमा क्या रियालिटी का रिप्रेजेंटेशन है या रियालिटी का कॉन्स्ट्रक्शन। अब ये जो हमारा तीसरी शिक्षा का जो है कि अनुभव, संवेदना और संवेग, ये तीनों हमारे अभी शिक्षा के मूल माध्यम हैं। आप ध्यान से अगर देखिए तो आजकल जो स्लोगन दिया जा रहा है, स्टूडेंट सेंट्रिक एजुकेशन, कि आप विद्यार्थी को केंद्र में रख करके अपने पाठ्यक्रमों का निर्माण करें, अपने को पढ़ाने के लिए जो उनको पढ़ाना है वो कंटेंट या नॉलेज के अराउंड उसको आप ना क्रिएट करें, बल्कि विद्यार्थी को केंद्र में रखने का मतलब है कि विद्यार्थी की जो समझ है, उसका जो कॉग्निशन है, उसकी जो अपनी फीलिंग है, उसकी जो अपने अनुभव हैं, उसके जो अपने इमोशंस हैं, आप किसी नॉलेज को, किसी बात को कितना उसके करीब लेकर के जा सकते हैं, तभी आप जा करके स्टूडेंट सेंट्रिक एजुकेशन करेंगे। तो सिनेमा जो है वो इसमें बहुत मदद करता है, क्योंकि सिनेमा सिर्फ हमारे संज्ञान को उद्दीप्त नहीं करता है, बल्कि हमारे इमोशंस को भी उद्दीप्त करता है, और इमोशन जब उद्दीप्त होते हैं तो वो बात ज़्यादा बेहतर टिकती है हमारे मन में, उसकी जो जिसको कहते हैं ना कि उस थॉट की सेल्फ लाइफ, उस विचार को धारण करने की या उस विचार को रिटेन करने की बेहतर संभावना होती है व्हेन इमोशंस आर अराउज्ड विद इन दैट।
और ये एक तरह के करते समय बहुत सारे तरह के संभावनाएं है। सिनेमा हमको देता है, उसमें सेमियोलॉजी एक बड़ा इम्पोर्टेंट टूल है, जहाँ संकेतों के माध्यम से या प्रतीकों के माध्यम से किसी बात को बताया जाता है। तरह तरह के मेटाफर्स क्रिएट करते हैं और सिनेमा में यूज किए गए बहुत सारे मेटाफर्स आज हमारे दिन प्रतिदिन की बातचीत का हिस्सा है। और अगर वो आप डायलॉग जिसको बताते हैं उसको अगर आप दोहरा देते हैं तो पूरा का पूरा परिदृश्य, पूरा का पूरा थॉट क्रिएट हो जाता है। जैसे कि सेल्फ कंट्रोल कितना इम्पोर्टेंट है, अपने आप के ऊपर नियंत्रण करना। ये आप देखिएगा कि शोले में हेमा मालिनी का एक डायलॉग है कि तांगा हाँक कौन रहा है। सवाल ये है कि तांगा हम हाँक रहे हैं, तो तांगा हम हाँक रहे हैं तो लगाम भी मेरे हाथ में और चाबुक भी है, तो तांगा हम हाँक रहे हैं। ये जो फ्रेज है कि मैं आई एम इन कंट्रोल ऑफ दिस सिचुएशन, ये एक तरह का डायलॉग है जिसको कि हम इस्तेमाल कर सकते हैं। ऐसे बहुत सारे तरह के मेटाफर्स हैं और इसके ऊपर शोध हम लोग अपने विभाग में अभी हर साल ही कुछ 2-3-4 विद्यार्थी जो सिनेमा में स्त्रियों की छवि है या मेंटल हेल्थ के जो डिफरेंट तरह के पॉपुलर नोशंस हैं जो उचित हैं अनुचित हैं उनके ऊपर काम कर रहा है। अभी भी 2 विद्यार्थी मेरे साथ इसके ऊपर काम कर रहे हैं और ये इसको आगे बढ़ाता है। तो एक तरह के ऑडिटोरियल डिवाइस का इस्तेमाल करता है। अब यहाँ एक इम्पॉर्टेंट बात है जिसको कि जानना जरूरी है कि कैसे शिक्षा एक शेयर्ड मीनिंग और इंटर सब्जेक्टिव वर्ल्ड की तरफ ले जाने में हमारी मदद करता है और सिनेमा कैसे उसमें अपना योगदान देता है। अब यहाँ जो सबसे बड़ा संकट अभी 21वीं शताब्दी में जो आ रहा है वो आ रहा है कि हमने ये जो फीलिंग वाला कॉम्पोनेंट है जिसको कि हम मानते हैं कि भाई हम ऐसा महसूस करते हैं और महसूस करने को ही हमने अपने सत्य की कसौटी मान लिया है। अब उस सत्य की कसौटी अगर फीलिंग है तो इसको डीकोड करने के लिए जैसे कि इम्पॉर्टेंट बात यहाँ पर ये है कि सिनेमा, विजुअल्स, टीवी, चाहे सोशल मीडिया हो या दूसरे तरह के मीडिया हो, इसमें हम ने इसको छोड़ दिया है अनसुपरवाइज ढंग से लोगों को देखने और महसूस करने के लिए। बहुत सारे पेरेंट्स हमारे पास आते हैं और कहते हैं कि हमारे बच्चे बहुत सारा समय सोशल मीडिया और सिनेमा और टीवी देखने में लगाते हैं, उसका क्या उपाय है, उनको उससे कैसे बचाया जाए। तो मेरा सिर्फ एक साधारण सा सुझाव उनको होता है कि आप टीवी बंद करके या सोशल मीडिया या फोन उनसे छीन करके आप उसको नियंत्रण नहीं कर सकते हैं, बल्कि ज़रूरत है उनके साथ बैठ करके उस विजुअल को, उस सिनेमा को डीकोड करने का मेथड आप उनको सिखाइए कि क्या इसमें से देखें और क्या ना देखें, और जो दिखाया जा रहा है उसकी असली मीनिंग क्या है, कितना इसमें फिक्शन है और कितना फिक्शन नहीं है, कितना रियलिटी है। अब आप याद करें कि जब ये समाज में इस चीज़ की आवश्यकता है, ये बहुत प्रभावी माध्यम है, तो इसको डीकोड करना या इसको देखने के लिए आवश्यक टेस्ट या संस्कार उत्पन्न करना, ये कैसे काम किया जा सकता है। और यहाँ पर हमें लगता है कि एक अनुभवी व्यक्ति की, एक समझदार अभिभावक की जिम्मेदारी बनती है कि वो उसको दिखाए और उसमें से जो स्टोरीज हैं वो कॉम्प्लेक्स स्टोरीज को कैसे जो है डीकोड करना सिखाए, ताकि एक सही और संतुलित समझ देखने वाले के अंदर विकसित कर सके। ये जो पूरा का पूरा फीलिंग ड्रिवन या इमोशन ड्रिवन जो नॉलेज सिस्टम है, उसके बारे में जो विचारक हैं, जो मानते हैं कि दो ही कारण हैं जिसकी वजह से हम जीवन जीते हैं। पहला कारण तो ये है कि हम कुछ तरह के अनुभवों के या कुछ तरह की फीलिंग को पाना चाहते हैं, इसीलिए बहुत सारे तरह के प्रयास करते हैं। और दूसरा वर्ग है कि हम कुछ तरह की फीलिंग से बचना चाहते हैं इस तरह से। तो आज का जो पूरा का पूरा परिदृश्य है उसमें जो भाव प्रधान या फीलिंग ड्रिवन या फीलिंग रिलेटेड इमोशंस वो ज़्यादा क्रिटिकल और इम्पॉर्टेंट हो गए हैं। और ये जो आधुनिक वैज्ञानिक हैं जो इसके ऊपर काम कर रहे हैं, वो कोशिशें कर रहे हैं कि कैसे इसको, इसके अराउंड एक तरह का एल्गोरिदम, एक तरह का सॉफ्टवेयर प्रोग्राम लिखा जा सके कि क्या करने से किस तरह की फीलिंग आती है या किस तरह की चीज़ें को इसको कंट्रोल किया जा सकता है। अब यहाँ पर दो मूलभूत प्रश्न उठते हैं।
जिस पर शायद सबके विचार की जरूरत है। एक तो ये है कि क्या ये फीलिंग हमारे अंदर घटित होना, ये हमारा अपना फ्री विल है, ये हमारा चॉइस है, हमारी आज़ादी है, या ये भी डिटर्मिंड है, ये पहले से पूर्व निर्धारित है। आर वी फ्री एजेंट टू चूज आवर ओन फीलिंग्स, या वी आर दिस फीलिंग इज ऑल्सो प्री डिटर्मिंड। अब इस विवाद पर बहुत कुछ लिखा गया और कहा गया है, इस पर साधारण दो तीन मेरी जो अपनी समझ है वो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। कुछ लोग ये मानते हैं कि जो विकासवादी मनोवैज्ञानिक वो मानते हैं कि हमारे अंदर जो फीलिंग है वो स्वतः घटित होती है, क्योंकि फीलिंग का घटित होना एक तरह की विकासवादी प्रक्रिया या मनुष्य के इवोल्यूशन की एक प्रक्रिया है, और ये प्रक्रिया मूलतः हमारी अपनी सुरक्षा के लिए घटित होती है, हमारे अपने प्रिजर्वेशन के लिए घटित होती है। और इसके घटित होने के ऊपर हमारा कोई नियंत्रण नहीं है कि कैसे उपजेगी मन में, जिसको कि उपज कहते हैं, म्यूजिक का भी एक वर्ड है उपज, कैसे कहते हैं, तो इसका उपज, इसका होना वो हमारे कंट्रोल में नहीं है। सिर्फ इसकी अभिव्यक्ति कैसे करते हैं, ये बहुत सारे तरह के सांस्कृतिक और सामाजिक और व्यक्तिगत मानकों से तय होती है। हाउ डू वी एक्सप्रेस इट, इट्स अकरेंस इज बियॉन्ड आवर कंट्रोल, बट हाउ डू वी कंट्रोल, रेगुलेट एंड इंश्योर इट्स एक्सप्रेशन, दैट कैन ओनली बी डिटरमिन्ड बाय द इंडिविजुअल एंड द ह्यूमन बीइंग। अब यहाँ पर ये ध्यान दीजिए कि अगर फीलिंग का घटित होना स्वाभाविक क्रिया है और ये ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम से या स्वचालित प्रणाली से, हमारे अंदर की जो स्वचालित प्रणाली है उस प्रणाली से अगर नियंत्रित होती है, तो प्रश्न ये उठता है कि फिर यहाँ पर हमारी फ्री विल कहाँ, हमारी फीलिंग को महसूस करने की आज़ादी कहाँ पे। दूसरा विचार ये कहता है कि अगर उसका एक्सप्रेशन, उसकी अभिव्यक्ति अपनी फीलिंग की भी तमाम तरह के सांस्कृतिक और सामाजिक मानकों से तय होती है, तो वहाँ पर भी हमारी आज़ादी कहाँ है। तो ये पूरा का पूरा जो फ्री विल वर्सेज डिटर्मिनिज्म का जो पूरा डिबेट है वो इसी के अराउंड चलता रहता है, और अब इसको एक नया जटिल रूप देने जा रहे हैं हमारे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के जो डेवलपमेंट्स हैं, और इस आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के डेवलपमेंट ने इस चीज़ को और ज़्यादा कॉम्प्लिकेट कर दिया है, बहुत ज़्यादा जटिल बना दिया है, क्योंकि वो आदमी की फीलिंग या आदमी के इमोशंस को लेकर के सॉफ्टवेयर या एल्गोरिदम उसका वर्कआउट करने में लगे हुए हैं, और ये मानते हैं कि फीलिंग व्यक्ति की आज़ादी नहीं है, बल्कि एक बायोकेमिकल, एक जेनेटिक, एक बहुत न्यूरॉन, तीन चार चीज़ों का एक कॉम्बिनेशन है जो हमारे हमारे अंदर पहले से है, और इसकी वजह से ऐसा होता है। अगर इसको ये ध्यान से अगर आप देखें, तो ये जो शिक्षा की मूल अवधारणा में जो तीसरा फॉर्मुलेशन है कि शिक्षा मूलतः अनुभव, संवेदना और संवेग के कॉम्बिनेशन का, उसके संयोग का एक रूप है, एक प्रारूप है, और इसी से शिक्षा को तय किया जाता है, और शिक्षा का जो आनुभविक रूप है और शिक्षा का जो बताने वाला जो उसका आख्यानिक रूप है, इन दोनों के बीच में बहुत फर्क और बहुत अंतर होता है, और इसी से सिनेमा शिक्षा के इस प्रारूप को, इस फीलिंग वाले कंपोनेंट को, इस आख्यान और अनुभवजन्य कंपोनेंट को बहुत प्रभावी ढंग से संबोधित करती सिनेमा, अगर आप उसको ध्यान से देखते हैं और सिनेमा से जो शिक्षा में, जो शिक्षा के चाहे जो भी उद्देश्य ले लें, स्व का विस्तार ले लें, सेल्फ का रियलाइजेशन ले लें, सेल्फ का लिबरेशन ले लें, अब यहाँ पर बहुत सारे तरह के विचारधारा जो है उसका एक मानते हैं। तो ये जो शिक्षा का वर्तमान स्वरूप है, ये ह्यूमेनिज्म का, ये जो मानवतावादी दृष्टिकोण का है, जहाँ की सीखने वाले को केंद्र में रखना है, इसमें जो उत्तर आधुनिकतावादी हैं उनका भी उनकी विचारधारा का भी काफ़ी योगदान है, कि वो ये मानते हैं कि एक्चुअली में जो पूरी अथॉरिटी है वो अथॉरिटी अब पढ़ाने वाले से ज़्यादा सीखने वाले के पास है, वो क्या सीखना चाहता है और कैसे सीखना चाहता है। और बहुत तरह तरह के, आप सोशल मीडिया पर आप उसको देखें कि ये ध्यान में रखा जा रहा है, और बहुत सारे तरह के मेटाफर्स इसके अराउंड, की मछली को आप
पेड़ पर चलना सिखाएंगे और दूसरे को तैरना सिखाएंगे और उसका मूल्यांकन उसके आधार पर करेंगे, तो ये शिक्षा का और आधुनिक शिक्षा शायद यही करने की कोशिश कर रही है। अभी पूरा जो डिबेट है शिक्षा का, वो शिक्षा में फीलिंग या जो व्यक्ति है वो उसके केंद्र में है, और ये मानते हैं कि हमारे पास अगर च्वाइस है, अगर हमारे पास विकल्प है अपनी शिक्षा को चुनने का, अब विकल्प है कि नहीं है वो अलग बहस की बात है, लेकिन जो लिबरल ह्यूमनिज्म के थिंकर्स हैं या लिबरल ह्यूमनिज्म के जो विचारक हैं, वो ये मानते हैं कि व्यक्ति को जितनी ज़्यादा हम फ्रीडम या आज़ादी देंगे उतने ही बेहतर समाज की रचना हम करने में सक्षम होंगे। अभी आज़ादी आपके पास वास्तव में है कि नहीं है, ये अपने आप में एक बड़ी चुनौती है जिस पर बहस की जा सकती है, लेकिन ऐसा विचार शिक्षा को लेकर के चल रहा है। दूसरा जो इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि कैसे इसने जो हमारे बीच से बहुत सारे तरह के मेटाफर्स और बहुत सारे तरह के जो स्थापित विचार हैं उनको हाशिए पर ढकेल दिया गया, और ये मानते हैं इस बात को कि ये जो जो विज्ञान, अभी जो विज्ञान का पूरा जो धर्म है वो बहुत नया रूप ले रहा है, और ख़ास तौर से इस इंटरनेट या इस डिजिटल वर्ल्ड में, और डिजिटल वर्ल्ड में शिक्षा किस तरह से ये ज़्यादा फीलिंग ड्रिवन और ज़्यादा व्यक्ति केंद्रित होने जा रही है, ये इसको इम्पॉर्टेंट ढंग से एड्रेस करता है। बहुत सारे लोगों ने इसको माना है कि ये हमारे अपने जो अभी आज शिक्षा के ऊपर जोर है, इनोवेशन के ऊपर, क्रिएटिविटी के ऊपर, ये सारी की सारी इनोवेशन और क्रिएटिविटी शायद इसी लिबरल ह्यूमनिज्म के प्रिंसिपल से आएगी, और हम उसमें कुछ नया, व्यक्ति के अंदर कुछ नया करने की क्षमताओं का विकास कर पाएंगे। और ये एक, अगर दूसरी तरह से देखें तो ये भी एक तरह की स्टोरी है, ये भी एक तरह की कहानी है, और जैसे कि हर इतिहास के डिफरेंट अवस्थाओं में नई नई कहानियां गढ़ी जाती हैं, उसी तरह से इसको भी है। अब ये सोसाइटी को कैसे शेप कर रही है, ये जो इसका हमारा आखिरी पक्ष है, कंटेम्प्रेरी सोसाइटी को कैसे शेप कर रही है, और ये जो शेप कर रही है ये मानती है कि हमारे पास अगर व्यक्ति की आज़ादी है, इंडिविजुअल डेमोक्रेसी पूरा का पूरा जो सिद्धांत है वही व्यक्ति की आज़ादी का ही सिद्धांत है, फेथ इन ह्यूमैनिटी, फेथ इन डेमोक्रेसी और ह्यूमन राइट्स का पूरा जो है वो ये, और ये मानते हैं कि पूरा का पूरा जो शिक्षा का उद्देश्य होना चाहिए वह हमारे अंदर की जो मानव है, हमारे अंदर जो फीलिंग और हमारे अंदर जो संज्ञान का कंपोनेंट है वो हमारे आंतरिक अनुभवों से उपजना चाहिए, और यही हमें अपने लाइफ में मीनिंग देगा और यही दूसरों को भी अर्थ देगा, और अल्टीमेटली शिक्षा का उद्देश्य अर्थ की सत्ता ही तो स्थापित करना है, अर्थ की तलाश करना ही तो है, अपने लिए अर्थ क्रिएट करना ही है। तो ये इस हिसाब से ये इंडिविजुअलिज्म या जो इंडिविजुअल फोकस एजुकेशन है ये बहुत इम्पॉर्टेंट रोल प्ले कर सकता है। अब यहाँ पर आप ध्यान दीजिए कि इंडिविजुअल के लेवल पर होने वाली घटना को अगर समाज को संगठित और व्यवस्थित करना है तो साझे का अर्थ उत्पन्न करने में सिनेमा बहुत महत्वपूर्ण योगदान देता है। कैसे एक साथ ढेर सारे लोग वही चीज देख करके आह्लादित और प्रसन्न होते हैं, आपको याद होंगे टियर जर्कर्स जो सीरियल्स आते हैं या टियर जर्कर्स जो मूवीज आती हैं, तो एक साथ ढेर सारे लोग एक ही तरह के इमोशन से गुजरते हैं, और ये बताता है कि सबके पास कुछ न कुछ साझे का अर्थ है, तो ये बात सही है। अभी देखिए कि सिनेमा किस तरह से शिक्षा को संतुलित करने का कार्य कर रहा है। शिक्षा जो लगातार व्यक्तिवादी, व्यक्तिपरक या व्यक्ति के फीलिंग और व्यक्ति के संवेग और व्यक्ति के इफेक्ट को जानने और समझने का उपकरण बनती जा रही है, और है स्टूडेंट सेंट्रिक एजुकेशन, एक्सपीरियंशियल लर्निंग पैराडाइम्स, ये जितने सारे तरह के टर्म यूज किए जा रहे हैं ये बेसिकली उसी लिबरल इंडिविजुअलिज्म के परिणाम है। तो इस पर अक्सर ये शंका मन में आती है कि क्या ये शिक्षा व्यक्ति को ज्यादा व्यक्ति बना रही है, इज इट मेकिंग इंडिविजुअल मोर इंडिविजुअल, और इज इट ऑल्सो हेल्पिंग अस क्रिएट अ बेटर बैलेंस सोसाइटी वेयर कोऑपरेशन एंड कलेक्टिविज्म, सामूहिकता भी निरंतर बनी रहे। तो सामूहिकता का निर्माण कैसे होगा, ये तभी संभव होगा जब सबके पास साझे के अर्थ हों, और साझे के अर्थ कैसे क्रिएट होंगे वो सिनेमा उसमें बहुत महत्वपूर्ण योगदान दे सकता है।
साहित्य उसमें बहुत महत्वपूर्ण योगदान देता है कि कैसे साझे की समझ इसमें क्रिएट की जाए। ये सिनेमा एक बहुत क्रिटिकल रोल प्ले करता है, जहाँ से अर्थ का निर्माण होता है, जहाँ की अर्थ का निर्माण न सिर्फ व्यक्ति के लिए बल्कि समाज के लिए भी, और दिए गए देश काल के खंड में, दिए गए टेम्पोरल और स्पेशियल बाउंड्रीज में किस तरह से हम अपने इस अर्थ को स्थापित करते हैं और अर्थ को लेते हैं, ये सिनेमा और जितने भी हमारे ये मीडियम्स हैं जनसंचार के, या हमारे पास शिक्षा भी एक तरह का मीडियम है, ये अर्थ को क्रिएट करने में मदद करता है। नाउ दिस टेक्स अस टू द बिलीफ कि अल्टीमेटली व्यक्ति को ही अल्टीमेट सोर्स माना जा रहा है नॉलेज का, कि इंडिविजुअल इज द अल्टीमेट सोर्स ऑफ द मीनिंग एंड द इंडिविजुअल हैज द हाईएस्ट अथॉरिटी इन क्रिएटिंग मीनिंग एंड शेयरिंग इट, राइट। तो इसके लिए आप ध्यान से देखिए कि जो प्रैक्टिसेस हैं एजुकेशन, अगर आपके पास कोई विद्यार्थी राय मांगने के लिए आता है, तो अब आप उसको राय इस तरह से देते हैं, और थेरेपिस्ट और काउंसलिंग में भी हम लोग यही करते हैं कि अपने आप को सुनो, लिसन टू योर सेल्फ, बिकॉज द अथॉरिटी विल कम इन साइड यू, लिसन टू योर सेल्फ, बी ट्रू टू योर सेल्फ, अपने लिए सच का निर्माण करो और अपना सच समझो, और अगर तुम अपना सच समझ जाते हो तो उसी से तुम्हारी समस्या का समाधान होगा और दिशा निकलेगी, राइट। अपने पर भरोसा रखो, ये फ्रेज देखिए, अपने पर भरोसा रखो, ठीक है, अपने फॉलो योर ओन हार्ट। और आपको याद होगा कि जब हम इसके पहले भी कभी शिक्षा की बात करते हैं तो कहते हैं कि फॉलो योर ओन हार्ट, आप अपने हार्ट ड्रम बीट को सुनिए, इसी से जाकर के जो है आपको अपने प्रश्नों का उत्तर मिलेगा, एंड डू व्हाट यू फील गुड अबाउट। जो मैं अपनी बात कह रहा था उसकी आप चरम परिणत देखिए कि हम इस स्थिति में आ गए हैं कि अब हमारे पास कोई कलेक्टिव प्रिस्क्रिप्शन किसी समस्या का समाधान करने के लिए नहीं है। चाहे फिल्में देखिए, थ्री इडियट्स देखिए या दूसरी देखिए, जो इस चीज को बनाती है और जिसकी बहुत वाइडर मास अपील है, जो बहुत पसंद की जा रही है, देखी जा रही है और बॉक्स ऑफिस पर हिट हैं, और जिस पर शोध किए जा रहे हैं, जिसको समझा जा रहा है, वो बेसिकली एक तरह के लिबरल ह्यूमनिज्म का, जहां व्यक्ति को ही ज्ञान का और व्यक्ति को ही नैतिकता का, गुड का, एथिक्स का, शुभ का स्रोत मान लिया गया, उसको सोर्स मान लिया गया। तो अल्टीमेटली कहते हैं कि सिर्फ लिसन टू योर सेल्फ, बी ट्रू टू योर सेल्फ, ट्रस्ट योर सेल्फ, फॉलो योर ओन टैलेंट एंड यू विल गेट द आंसर एंड डू व्हाट इट फील्स टू डू गुड। वो करिए जो आपको खुद करना अच्छा लगता है, और इसी से आपको ये दिखाई देगा। और आप ध्यान दीजिए कि पूरी की पूरी शिक्षा का जो वर्तमान परिदृश्य है, वो धीरे धीरे हमें उस फीलिंग वर्ल्ड की तरफ ले जाना चाह रहा है, और ये देख रहा है कि अब मुझे किसी को कंसल्ट करने की जरूरत नहीं है, बल्कि मुझे खुद ही अपने आप, आई हैव टू बी माई ओन कंसल्टेंट, आई हैव टू बी माई ओन गुरु, राइट, एंड दैट नीड ओनली टू कंसल्ट माई सेल्फ वॉट आई विश टू डू, राइट। और ये आप देखिए कि ये प्रैक्टिसेस मैं मनोविज्ञान में भी देखता हूँ, काउंसलिंग की प्रैक्टिसेस में, थेरेपी की प्रैक्टिसेस में, और विद्यार्थियों को सलाह देने की प्रैक्टिसेस में भी यही बात देखी जा रही है, क्योंकि फीलिंग या जो इंडिविजुअल है, जो व्यक्ति है, उसको कहते हैं कि तुम अपने अंदर, मन के अंदर झांक के देखो, मन के अंदर तलाश करके देखो, वहीं से शायद तुमको अपने प्रश्नों का उत्तर मिलेगा, राइट। ये न सिर्फ हमको मीनिंग देता है व्यक्तिगत जीवन के लिए, बल्कि यह राजनैतिक, सामाजिक और सांस्कृतिक व्यवस्थाओं के प्रति भी जो अर्थ तलाश करने की चिंता है, उसकी उत्पत्ति या उसका इमर्जेंस भी यहीं से हो रहा है। और इसीलिए आप उदाहरण के लिए आप देख लीजिए कि जब भी आप कोई नए राजनैतिक या सामाजिक फैसले लेते हैं, तो उसमें भी ये प्रश्न आता है कि व्यक्ति के पास इस बात की फ्री चॉइस होनी चाहिए, और कलेक्टिव लेवल पर इसको मीनिंग को क्रिएट करना और स्थापित करना, इसमें सिनेमा बहुत बड़ा योगदान दे रहा है और देगा, बशर्ते कि उसको एक अनुशासित ढंग से हम शिक्षा में सिमुलेट करें या शिक्षा में उसको शामिल करें। और यही जो ह्यूमनिस्टिक आइडिया है, ह्यूमनिज्म की जो आइडिया है, इसने एजुकेशन सिस्टम को
एक नया रूप दिया है, क्रांतिकारी रूप दिया है, जहाँ की अब लर्नर सेंट्रिक एजुकेशन या स्टूडेंट सेंट्रिक एजुकेशन पर हम चर्चा करने जा रहे हैं। आप पहले की एजुकेशन देखिए और मैं अपनी बात भी कह सकता हूँ, जहाँ की फोकस था, बहुत ज्यादा फोकस था ओबीडियंस सिखाना। हम आई हैव गॉट एजुकेटेड इन माई प्राइमरी एजुकेशन इन द विलेज, और वहां पर आज्ञाकारी बनाना, या जैसा पहले के भी वक्ता ने कहा कि मेमोराइजेशन, अच्छी बातों को मेमोराइज कर लो और परंपराओं को समझो और जानो, इसके ऊपर जोर था। लेकिन अब शिक्षा के पास स्टूडेंट्स को कोटेशन देने की बहुत कम जरूरत महसूस होती है, हम उसको अथॉरिटेटिव कोटेशन नहीं देते हैं। तो ये मानते हैं कि आपके पास अथॉरिटी तो होगी पर आपके पास क्रिएटिविटी नहीं है, और आज जोर जो सबसे ज्यादा है शिक्षा का वह क्रिएटिविटी के ऊपर है कि कैसे आप क्रिएटिव होनी है, कैसे आप इनोवेशन करिए, और इनोवेशन और क्रिएटिविटी की उत्पत्ति आपको अपने अंदर से ही दिखाई पड़ेगी, उसकी जो उसके जो बीज हैं वो आपके मानस पटल पर, अंतस्थल पर अंकुरित होंगे, और अगर आप उस अंतस्पटल के करीब जितना जा सकते हैं उतना ही नवाचार की, उतना ही सृजनात्मकता की संभावना आपके पास, और जो जिसको माना गया है कि सुप्रीम सोर्स ऑफ मीनिंग, अल्टीमेटली इस मॉडर्न एजुकेशन में ये सुप्रीम सोर्स ऑफ मीनिंग भी जो है वो व्यक्ति का इनर सेल्फ ही है, और शिक्षा इसी दिशा में आ गई है। आप चाहे न्यू एजुकेशन पॉलिसी ले लें या आप जितने भी कोर्स और उसमें परिवर्तन कुछ समय में हुए हैं, मैं संयोग से कई तरह के राष्ट्रीय गोष्ठियों से जुड़ा रहा, जिसमें कि कोर्स और सिलेबस यूजीसी ने येलो सीएफ का जो लर्निंग आउटकम करिकुलम फ्रेमवर्क है उसके निर्माण और उसकी अवधारणा का जहाँ प्रश्न था वहाँ पर इस बात की काफ़ी चर्चा की गई कि कैसे इसको किया जाए। अब यहाँ पर इम्पॉर्टेंट यहाँ पर यह है कि इसमें सिनेमा अपनी एक बहुत महत्वपूर्ण भूमिका अदा कर रहा है, क्योंकि वह न सिर्फ हमारे सेल्फ के एक्सपीरियंस को समृद्ध करता है, बल्कि उसको जो एक्सप्रेस करने वाला पार्ट है, जो जिया गया है, दोनों पार्ट, द लिफ्ट पार्ट, जो जिया गया है, जो अनुभव किया जा रहा है, जो आत्मसात हो रहा है वह पार्ट, और वह पार्ट जो अभिव्यक्त हो रहा है, इन दोनों पार्ट को समृद्ध करता है सिनेमा। वह उपकरण देता है, वह टूल देता है जिससे हम अपने आप को अभिव्यक्त भी करते हैं और समृद्ध भी करते हैं। और ये इम्पॉर्टेंट बात है कि वो सारे टूल्स जिससे अतीत की स्मृतियों के धागों को चुन करके कहानियां बुनी जाती और वो कहानियां भविष्य की योजना बनाती हैं, वो सारी कहानियों के जो रॉ मटेरियल है, जो उसका रसद है, जो उसकी जरूरी सामग्री है, दैट रॉ मटेरियल इज गेटिंग जनरेटेड एंड गेटिंग क्रिएटेड बाय द एजुकेशन एंड सिनेमा बोथ, and this is what is leading to making of any individual, making of the new self, और इसी में जो विकासवादी चिंतक हैं वो मानते हैं कि यहीं से नए मनुष्य या जो जिसको कहते हैं नव निर्माण की संभावना, इसी दिशा में दिखाई पड़ेगी और इसी को देखने और जानने की जरूरत है। अब यहाँ पर जो एक नया और अंतिम मेरी बात है, उसके बाद मैं चाहूँगा कि ये एक तरफा वक्तव्य न हो करके कुछ डायलॉग के फॉर्म में हो, प्रश्न उत्तर तो संभव नहीं कि मैं सारे प्रश्नों का उत्तर दे सकूँ, और मुझे लगता है कि एक शिक्षक के रूप में सारे प्रश्नों का उत्तर अगर हमने दे दिया तो फिर हम ये जो कंटेम्प्रेरी पर्सपेक्टिव एजुकेशन का, मैं उसके खिलाफ चला गया। तो इसलिए बहुत सारे प्रश्न अनुत्तरित रह जाते हैं, तो मुझे लगता है कि वहाँ पे जहाँ आपने प्रश्न का उत्तर ठीक ठीक दे दिया वहाँ पर जिज्ञासा खत्म हो जाती है, क्यूरियोसिटी खत्म हो जाती है, पर जो अनुत्तरित प्रश्न हैं, अनआंसर्ड क्वेश्चंस, दे टेक अस फॉरवर्ड एंड दे टेक अस टू द न्यूअर डायमेंशंस ऑफ अनएक्सप्लोर्ड सेल्फ एंड डिस्कवरीज, ऐसा हम मानते हैं। तो मैं उसके बाद इस आखिरी बात के बाद मैं कुछ डायलॉग की तरफ जाना चाहूँगा। आखिरी बात यह है कि इस पूरे एजुकेशन में जो एक बहुत जोरदार परिवर्तन और हो रहा है शिक्षा में और सिनेमा और साहित्य दोनों,
इसमें एक महत्वपूर्ण भूमिका अदा कर रहे हैं, वो योगदान है डेटाइज्म का। डाटाइज्म, डाटा या डेटा या जो प्रदत्त प्रदत्तवाद है, अगर इसके लिए एक शब्द यूज करें कि आधुनिक युग में प्रदत्तवाद चला हुआ है, कि ये प्रदत्तवाद ये मानता है कि हम इस सकल विश्व की या इस धरा की या इस यूनिवर्स की, इस खगोल की सारे रहस्यों को हम सुलझा सकते हैं क्योंकि यह डेटा के ऊपर आधारित चल रहा है। और डेटा साइंसेस कितनी तेजी से शिक्षा के पटल पर छा रहे हैं कि हम सभी आप लोग एक दूसरे के परिचित हैं। और ये माना जाता है कि अगर हमारे पास डेटा प्रोसेसिंग की कैपेसिटीज, और डेटा प्रोसेसिंग का जो अभी तक हमारे पास उपकरण है और वो था ब्रेन, हम अकेले उसी के ऊपर करते थे, फिर शिक्षा ने उस ब्रेन की क्षमता को अभिवर्धित किया है डेटा प्रोसेस के टर्म में, और अब हमारे पास एक बहुत पावरफुल उपकरण है कंप्यूटर्स, और कंप्यूटर से ये बताया जा रहा है। और ये आप ध्यान दीजिएगा कि इस कंप्यूटर ने एक नया टर्म यूज किया जाता है, मैं सवाल आया है क्या ये मशीन लर्निंग, तो अब मशीन भी लर्न करेगी, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का जो एरिया है, पर बेसिकली अगर आप इसमें देखिए तो इसने मशीन और व्यक्तियों के बीच जो बैरियर था, जो बाधा थी, उसको भी दूर करने का प्रयास किया है, और एक ऐसे रोबोट्स का निर्माण करने का प्रयास किया जा रहा है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के माध्यम से, जो फीलिंग भी महसूस कर सके, जो इमोशंस भी महसूस कर सके। कितनी बार ये प्रश्न स्केप्टिक्स पूछते हैं कि अगर मशीनों ने, रोबोट्स ने भावनाओं को व्यक्त करना सीख लिया और परिस्थितियों के अनुरूप भावनाओं का की अभिव्यक्ति कर लिया, तो फिर व्यक्ति की जरूरत क्या होगी, क्या हम अपने नाश का, विनाश की स्क्रिप्ट तो नहीं लिख रहे हैं, हम अपने विनाश की लिपि तो नहीं बना रहे हैं, फिर व्यक्तियों की जरूरत क्या रहेगी। ये प्रश्न पूछा जा रहा है बहुत सारे तरह के, उसमें खासतौर से जर्मनी और जापान की सरकारों ने, जहां उनके यहाँ उनकी पॉपुलेशन की ग्रोथ अभी स्थिर है, वहां पे उन्होंने रोबोट्स का निर्माण किया है जो उनके एल्डरली सिटीजन्स हैं, जो उनके वयोवृद्ध नागरिक हैं, जो परिवारों की जो स्थिति है उसमें एक अच्छी संख्या है जिनके पास परिवार कोई नहीं और वो अकेले रह रहे हैं, या तो ओल्ड एज होम्स में है या अपने बड़े बड़े घरों में अकेले हैं, और उनके बच्चे, उनके परिवार के लोग दूसरी जगहों पर, उनकी देखभाल करने की जिम्मेदारी के लिए इन रोबोट्स को लगाया गया है और पाया गया। मनोविज्ञान में बहुत सारे तरह के प्रयोग किए गए अटैचमेंट को लेकर के, हार्लो एक बहुत फेमस साइकोलॉजिस्ट है, इसने बंदरों के ऊपर प्रयोग किया और कि बंदर के बच्चों को बचपन पैदाइश होते ही उनको अपनी माँ से अलग कर दिया, और मन के विकास के लिए ये जो संपर्क है जिसमें माँ बच्चे को गोद में लेती है, उसको वो करती है, और उसने दो तरह के एक तार से बने हुए बंदरों की आकृति अपने लॉन में लगा दी, और एक तार से बनी आकृतियों में उसने कपड़े और गद्दियां लपेट दी, और देखा कि बंदर के बच्चे माँ की तलाश में करते क्या हैं, और पाया ये कि उन तारों से जिनसे कि कपड़े लिपटे हुए हैं, बंदरों के छोटे बच्चे जाके चिपकते थे और घंटों उसे चिपके रहते थे उनको माँ समझ कर, और उसी से एक अटैचमेंट की थियोरी, एक फीलिंग की थियोरी डेवलप की गई कि कैसे जो है इनिशियल अटैचमेंट और फीलिंग इम्पॉर्टेंट है मन के विकास के लिए, और फीलिंग एक इम्पॉर्टेंट कंसिडरेशन है मनुष्य होने का। लेकिन अगर फीलिंग मशीनों में भी आ गई तो मनुष्य मनुष्य रह जाएगा या मनुष्य का सब्स्टिट्यूट बन जाएगा, तो क्या हम अपना ही प्रतिद्वंदी जानबूझकर को उत्पन्न कर रहे हैं या विनाश रच रहे हैं, ये डिबेट या ये विषय इसके ऊपर चल रहा है। और ये माना जा रहा है कि अगर वैज्ञानिकों ने डिसाइफर कर लिया और बायोकेमिकल रिएक्शंस जो फीलिंग के दौरान ब्रेन में होते हैं उनको डीकोड कर लिया, तो उनका एल्गोरिदम बना लिया अगर, तो वो धीरे धीरे एक स्थिति उत्पन्न कर देंगे जहां की या तो मनुष्य को सुपर ह्यूमन बन करके फिर उसको कंट्रोल करना पड़ेगा, या धीरे धीरे मनुष्यों की आवश्यकता समाप्त हो जाएंगी। और ये जो रूप है ये बहुत तेजी से डेटा साइंस और डेटा के उसमें दिखाई पड़ रहा है, जिसके ऊपर बहुत सारा काम और बहुत सारा
धन और बहुत सारी सरकारें इसके ऊपर लगी हुई हैं, और इसी परिवर्तन ने शिक्षा को भी इस असमंजस में डाल रखा है आजकल कि हम क्या सीखें क्या पढ़ें ताकि कल के लिए कुछ उपयोगी बन सकें, क्योंकि फ्यूचर में किस तरह की नौकरियां, खासतौर से इंडस्ट्री 4.0 आने के बाद किस तरह की नौकरियां प्रासंगिक हो जाएंगी, किस प्रकार के ज्ञान और कौशल की उपयोगिता आने वाले समय में बनी रहेगी, शिक्षा उसको कैसे आज दे, क्योंकि शिक्षा इज ऑलवेज अबाउट फ्यूचर। पढ़ाते हम अतीत के मटेरियल पर हैं जो पहले से एकत्रित है, पर ये प्रिपेयर करती है पढ़ने वालों को भविष्य के लिए, लेकिन भविष्य क्या रूप ले रहा है इसका अंदाजा ही नहीं हो रहा है। कितने व्यक्तियों की, अगर ऑटोमेटेड कार है तो व्यक्तियों की क्या जरूरत है, कितने सारे लोग जो मोटर ड्राइविंग स्किल से जीवन यापन कर रहे हैं आज, उनको किस तरह की शिक्षा की आवश्यकता है। और ये मान लीजिए कि ये प्रारूप और कल्पना को प्रोजेक्ट करने में सिनेमा ने बहुत बड़ा योगदान किया है, वो सारी फिक्शनल स्टोरीज देखिए और बहुत पॉपुलर हो रहे हैं, जितने भी ये गैलेक्सी और जो दूसरे तरह के ग्रहों के प्राणी दिखाए जाते हैं हॉलीवुड और भारतीय सिनेमा में भी, जो असीम संभावनाओं की तरफ इंडिकेट करते हैं, वो बहुत ज़्यादा लोकप्रिय, बहुत ज़्यादा पॉपुलर हो रहे हैं। तो ये भी एक बात है थी कि फिक्शन या गप या गल्प, जो भी आप उसके लिए, या कल्पनाएं व्यक्तियों को ज़्यादा कोऑपरेटिव बनाती हैं, ज़्यादा उनको संगठित करती हैं। समाज भी, राजनीतिक और चुनावी रैलियाँ इसका सबसे बड़ा उदाहरण है कि फिक्शन कैसे ह्यूमन बींग्स को ऑर्गेनाइज करता है। हम सभी लोग भी अगर ऑर्गेनाइज होते हैं तो भविष्य में प्रोजेक्ट किए हुए एक फिक्शन के लिए ऑर्गेनाइज होते हैं, तो ह्यूमन कोऑपरेशन को क्रिएट करना, साझे की मीनिंग क्रिएट करना और एक ऐसी इंटर सब्जेक्टिव स्पेस लेके आना जहाँ की साझेदारी बढ़े, इन दोनों में शिक्षा और सिनेमा अपने अपने ढंग से बहुत महत्वपूर्ण योगदान करते हैं। सिनेमा कुछ अर्थों में ज्यादा प्रभावी है क्योंकि वह संज्ञान के साथ साथ संवेग भी उत्पन्न करता है, इमोशंस भी उत्पन्न करता है, और जो चीज इमोशन उत्पन्न करती है वह ज्यादा अपील करती है। अपना विश्वास नहीं है इस बात का तो अपने विद्यार्थियों से पूछ के देखिए, या अपना ही विद्यार्थी जीवन याद करिए कि जब प्रिपरेशन की लीव हो जाती थी या परीक्षाओं की घोषणा हो जाती है, और जब परीक्षाओं की तैयारी का ब्रेक मिलता है, उस समय जो हमारी पढ़ाई उस समय जो होती है, हम में से कितने सारे लोगों ने उसी दौरान की पढ़ाई से आज स्थिति हासिल की, क्यों? क्योंकि उस समय जो इमोशंस जगते हैं, हम इमोशनल होकर के जो पढ़ते हैं तो हमारे शरीर में ज़्यादा ऊर्जा, हमारे मस्तिष्क में बायोकेमिकल रिएक्शंस का ज़्यादा प्रवाह, और हमारे अंदर एक तरह की आशंका से गसी, जिसको एड्रिनालिन कहते हैं, हमारे रक्त में जो शर्करा और उत्तेजना की मात्रा वो ज़्यादा होती है। तो संवेग को उत्पन्न कर देना, दुर्भाग्य से एजुकेशन और कुछ विषयों की एजुकेशन तो विशेष रूप से ना तो कोई एस्थेटिक्स का सेंस उत्पन्न कर रही है, ना किसी सौंदर्य का बोध करा रही है, ना हमारे किसी संवेग को उत्पन्न कर रही है, बल्कि संज्ञान के ऊपर एक तरह का भार उत्पन्न करती है, और इसीलिए शिक्षा बहुत अरुचिकर हो जाती है। अब वो कैसे संवेग से हमारे जुड़े, फीलिंग से जुड़े, इसके लिए मुझे लगता है कि सिनेमा का एक सही उपयोग कर पाना, हमने इसका प्रयोग किया हुआ है और मेरे पास कलेक्शन है जो मनोविज्ञान के अलग अलग तरह के टॉपिक्स हैं, डिसीजन मेकिंग है, मॉरल जजमेंट है, एथिक्स है, कोऑपरेशन है, जो हमारे मनोविज्ञान विषय के विषय हैं, उनको पढ़ाने के लिए इन फिल्मों का उपयोग किया है। और मैंने बतौर एक्सपेरिमेंट इस बात को माना है कि वह ज़्यादा देर तक प्रभावी होती हैं, टिकती हैं, और उन विद्यार्थियों को भी आकर्षित करती हैं जिनको भारी एकेडमिक कॉन्सेप्ट से बोझ की तरह से नजर आते हैं। तो ये जो अर्थ की सत्ता स्थापित करना, फीलिंग को क्रिएट करना, लिबरल ह्यूमनिज्म की पराकाष्ठा देखना, और लिफ्ट और अनलिफ्ट दोनों को कंबाइन करना, और उसमें डेटाइज्म और जो हमारा डेटा साइंस है उसकी एक नई विचारधारा का उत्पन्न करना, ये सिनेमा और शिक्षा, ये दोनों, सिनेमा और एजुकेशन दोनों
इसको शेप करने में बहुत महत्वपूर्ण मदद करती है। मैं यहाँ थोड़ा हॉल्ट करना चाहूँगा और अगर आपके पास कुछ प्रश्न है तो फिर मैं अपनी बात को मुझे लग रहा था कि कुछ सिस्टमेटिक बात नहीं हुई है, पर अगर सवाल कुछ आते हैं तो उस पर आगे बात की जा सकती है। Sir, definitely you have discussed in very elaborative way about cinema and education, sir. There is a question by Dr. Jaipal Singh, sir. वो पूछ रहे हैं कि ज्ञान के बारे में आपने इतना कहा, क्या ज्ञान हमें दूसरों के लिए बेचैन करता है, पीस पैदा करता है? मनोविज्ञान के आधार पर इसके बारे में कुछ बताएं। ज्ञान को या नॉलेज और संज्ञान को ये कहते हैं कि जब हमारे अंदर किसी तरह की उत्सुकता है, अनिश्चितता है, अनसर्टेनिटी है, तो ज्ञान उस अनसर्टेनिटी को कम करने में मदद करता है। और मनोविज्ञान ये मानता है कि कोई भी ऐसी सूचना जो हमारी अनसर्टेनिटी को, अनिश्चितता को, अनिश्चितता मन के लिए बेचैनी उत्पन्न करती है, अनकंफर्टेबल है, तकलीफदेह है, और ये बेचैनी कैसे कम की जा सकती है, यह ज्ञान से प्राप्त हो सकता है। कोई चीज़ कह क्यों होती है, तो ज्ञान के जो तीन प्रश्न हैं जिसको डब्ल्यू एच क्वेश्चन कहते हैं, पहला प्रश्न ये कि क्या है तो उसको समझना, दूसरा ये प्रश्न कि ये कैसे है उसका एक डिस्क्रिप्शन देना, और तीसरा है कि ये क्यों है उसकी व्याख्या देना। तो व्हाट, हाउ एंड व्हाई, अगर ये तीनों प्रश्न आपके लिए प्रासंगिक हैं तो दूसरे किसी व्यक्ति के लिए भी प्रासंगिक हो सकते हैं। उसको दूसरे तक पहुंचाना शायद ये शिक्षा है, और अगर उसके वो काम आ सकती है तो शिक्षा उसके लिए प्रासंगिक है। तो ये क्या है कोई भी चीज़ का, कैसे है उसका एक विवरण देना, उसकी व्याख्या देना, क्योंकि ये सहज उत्सुकताओं के प्रश्न हैं, ये क्यूरियोसिटीज के क्वेश्चंस हैं, और क्यूरियोसिटीज के क्वेश्चंस अनसर्टेनिटी को भी बताते हैं और हमें उस तरफ ले जाते हैं जहाँ से इनका समाधान संभव है। जी सर, जयपाल जी का एक और प्रश्न है, गल्प फिक्शन विचारधारा मानव को सिर्फ संगठित ही करा है या बिखराव भी पैदा करता है? ये जटिल प्रश्न है, दोनों। ये गल्प अभी तक माना गया है कि जो फिक्शन है या जो आइडियोलॉजी है, विचारधारा है, ये कोऑपरेशन और ऑर्गेनाइजेशन को हासिल करने में बहुत मदद करती है, और आप इसमें शिक्षा ने बहुत महत्वपूर्ण योगदान दिया हुआ। अगर ऐसा नहीं हो पाया तो जो दूसरा वाला विकल्प है कि उतना ही तेजी से बिखरा होगा, और होता भी है कब, जबकि विचारधारा से उत्पन्न अर्थ की सत्ता खंडित होने लगती है। और सोशलिज्म इसका एग्जाम्पल दिया जाता है कि किस तरह से सोशलिज्म, और अगर आप ध्यान से देखिए तो कम्युनिज्म जो एक तरह से पूरे के पूरे राष्ट्र, पूरे के पूरे दुनिया में समूहों को संगठित और ऑर्गेनाइज करने का, क्योंकि उसके अराउंड एक तरह का फिक्शन भी गढ़ा हुआ था कि साझे की संपत्ति होगी, सबका बंटवारा होगा, कम्युनाइजेशन होगा, लेकिन जैसे ही उस अर्थ की सत्ता टूटी, खंडित हुई और मार्केट कैपिटलिज्म उसमें आया, तो ये अपने आप में बिखराव का सबब भी बन गया, लोगों ने उसको अडेप्ट नहीं किया। तो ये दोनों, जब तक अर्थ की सत्ता बरकरार है उस विचारधारा से और उस फिक्शन से, ठीक है, चाहे वो चुनाव में उत्पन्न किए गए फिक्शंस हों, कल्पनाएं हों, गल्प हों, या आइडियोलॉजिकल पोजिशन के आधार पर, जब तक अर्थ की सत्ता साझे में बटी हुई है, सब लोग उसको मान रहे हैं कि ये सही अर्थ दे रहा है, तब तक उससे सहयोग बनेगा। पर समय के साथ हर अर्थ अपना बदलाव आता है, अर्थ स्थापित होता है, और शायद इसी को मनुष्य का विकास कहते हैं। तो जब ये मार्केट कैपिटलिज्म आ गया तो ये कम्युनिज्म और सोशलिज्म की सत्ता खंडित हुई, बिखराव हुआ उसमें, तो जो सहयोग का कारण था वही बिखराव का कारण बन गया, क्योंकि शब्द की सत्ता बदल गई। जयपाल जी, पता नहीं उत्तर ठीक है कि नहीं, पर यह उदाहरण मेरे दिमाग में आ रहा है, ये सब कुछ मीनिंग, शेयर्ड मीनिंग की वजह से ये होता है। सर, डॉक्टर विनय विकास सर हैज विद एन एग्जांपल आस्क्ड अ वेरी लॉन्ग क्वेश्चन। बेसिकली व्हाट ही वांट्स टू आस्क इज दैट द इंडियन सिनेमा इज हैज फेल्ड टू
educate and beautify all the different human emotions that is there. What do you think your point of view, sir, is in this regard, sir? Basically, I'll read out the question. Anger, violence, jealous, ego, lust, nothing is wrong in it. But Indian cinema quite failed to educate and beautify all these beautiful emotions. The death of Dilip Kumar in Aadmi was end when he jumped with his wheelchair, because film reality is different with social reality. In Pyaasa, the glamour is killing the beauty of self. The death of military officer by Shah Rukh when he was killed him in Switzerland was the best end. Inside, the end is missing. So basically what he's asking, ki to what extent you think that Indian cinema has whether able to catch up these beautiful emotions or not? According to him, it has not. Well, it's a long and elaborate question, and I'm not sure whether I have the capacity to answer it, but let me try. How do we see, and right in the beginning, if you remember, I said it that cinema is an art, right? It is like a lamp, which not only dispels darkness, but also creates its own reality. So cinema is both representing a reality as well as constructing a reality. And this reality, how far it is representing the reality outside, and how far it is constructing or adding its own shades into that. But whatever it is, cinema as a medium always projects things a shade better or a shade less. It can't be the same replica of the reality being experienced outside the celluloid. Now, the Indian cinema in its own form, if you remember, in many ways contributed. And if you remember that there was a time when this realist cinema of Shyam Benegal and many others were the part of this, Ankur, Nishant, Manthan, right? Different other kinds of film which were being shown. But the question being raised, and one of my friend, and together we had gone to watch that movie, and he said that, what is the purpose of watching a cinema if it is not entertaining us, right? Now, can entertaining approach, right, be considered as good value for education? That's the biggest question. Should education also be entertaining? If news channel can be based on entertaining, and entertainment is becoming a greatest demand of the customer, and in every sense, customer is right because of the market metaphor and the market reality, then the question comes in by what consideration and by what yardsticks we want to see. Because look here, cinema also has certain kind of business compulsions, because cinema is for quite capital intensive ventures where a lot of money goes in making and creating cinema. So there are many times when these educational objectives get seriously compromised because of the certain kind of entertainment and certain kind of economic compulsion. So in that respect, it has been done. But despite this, cinema also has been very important. Aapko yaad hoga wo scene, and that was debated in many discussions, jisme bahut hi lambi aur mashhoor film chali thi, jisme Kajol aur Shah Rukh Khan hai, aur wo last mein wo kehte hain ki ja simran ja ji le apni zindagi. And who is making this statement? You remember the film that I am referring to? इसलिए कि yes, और सवाल ये है कि एक student ने पूछा कि ये बात पिता ही क्यों कह रहा है? तो why the male person is saying it? क्या ये पितृसत्तात्मक समाज की है, paternalistic society के बदलते हुए प्रतिमानों का प्रतीक है? Is it symbolizing that only the male person, who is also symbolizing the paternalistic jo pitruvadi sanstha aur samaj hai uska pratinidhi hai wo, aur wo pratinidhi apna arth Amrish Puri, yes, thank you Jaipal ji, Amrish Puri apna wo badal raha hai, character badal raha hai, to kya ye naya arth nahi de raha hai? Aur aap dekhiyega ki ye film bahut hi popular hui,
और हमने फिल्म के उस बात के ऊपर से ज्यादा इस बात के ऊपर देखना शुरू किया कि आखिर व्हाट मेड दिस फिल्म सो पॉपुलर, कहाँ कहाँ पर इसने परंपरागत व्यवस्था को परिवर्तित करके नए अर्थ की सत्ता स्थापित की है, और नया अर्थ जो रिफ्रेशिंग हमें लगता है और हम उसकी तरफ से सहज आकर्षित हैं, क्योंकि बहुत सारे अर्थ हम तब तक धोते रहते हैं अपने मन में जब वो सड़ गल गए हुए हैं, और बहुत सारे संबंधों बहुत सारी व्यवस्थाओं के अर्थ अभी भी हम ढो रहे हैं, पर जिस दिन हमें नए अर्थ की संभावना दिखाई पड़ती है हम उस अर्थ की तरफ आकर्षित होते हैं। तो ऐसा करने में जैसे ह्यूमनिज्म एज अ लिबरल ह्यूमनिज्म थ्री इडियट्स प्लेड अ वेरी मेजर रोल इन गिविंग दैट टर्निंग पॉइंट, इट इज द अल्टीमेटली द लर्नर, इट इज द अल्टीमेटली लर्नर्स ओन इंक्लिनेशन टुवर्ड हिज ओन यू नो रियलाइजेशन ऑफ पोटेंशियल्स दैट शुड बिकम द यार्डस्टिक फॉर फाइंडिंग द डायरेक्शन रादर देन द पेरेंटल एक्सपेक्टेशंस, rather than the parental authority or rather than the dictates or the commandments given by the teachers or the principal of the college, that's not important. And that now it has created a new turning point. So in many ways, it has contributed in creating a meaning. Of course, आपकी बात से मैं सहमत हूँ कि जितना इसको ले करके प्रयोग किया जाना चाहिए था या जितना इसका refer किया जाता है, हॉलीवुड की फिल्में ज़्यादा बेहतर उस वाले फ्रंट पे स्कोर करती हैं, पॉइंट स्कोर करती हैं, और हिंदी फिल्में अभी उतना स्कोर नहीं कर पाई हैं, मैं इस बात से आपकी सहमत हूँ। पर किया नहीं है बिल्कुल, नए टर्निंग पॉइंट्स नहीं ले आए हैं और नए तरह के साझे के अर्थ की सत्ता ने स्थापित की है, ये सही नहीं है, ऐसा हुआ है। चाहे वो आप रुका हुआ फैसला आप देख लें कि नहीं भाई, एक ही रियलिटी को देखने के बहुत सारे नजरिए हो सकते हैं। तो मेरा सच ही सबसे बड़ा सच है, इस बात को लेके जीने के बजाय कि नहीं, दूसरे के पास भी सच हो सकता है और उस सच में भी एक अपील हो सकती है, एक समझ हो सकती है, हमें शायद उसको देखने की जरूरत है। ये मैसेज ही अपने आप में दे देना मुझे लगता है कि नए अर्थ की तरफ ले जाना या एकांगी सत्य के प्रति एकनिष्ठ होने को चुनौती देता है और कहता है कि नहीं, बहुभाषी सत्य भी हो सकते हैं। जी अरविंद जी, थैंक यू सर। देयर इज क्वेश्चन क्वेश्चन बाय डॉक्टर अरविंद कुमार मिश्रा सर। सर ही वांट्स टू आस्क अ क्वेश्चन, कैन आई आस्क डॉक्टर अरविंद प्लीज? जी जी, थैंक यू सर। आपका व्याख्यान सुनना, जैसा कि प्रिंसिपल सर कहते हैं, हमेशा एक खास तरह से झटका देने वाला होता है। अभी तक हम समाज, सिनेमा, शिक्षा को जोड़कर ये समझ रहे थे कि सिनेमा की भूमिका शिक्षा में क्या बना सकते हैं, क्या देख सकते हैं, कैसे रख सकते हैं, उसके बारे में सोच रहे थे। लेकिन जिस अर्थ में आपने सिनेमा के बारे में बात की और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के संदर्भ में, डेटाइजम के संदर्भ में बात की, उससे लगा कि सिनेमा के माध्यम से जो बातें आ रही हैं वो साफ साफ संकेत कर रही हैं कि शिक्षा का जो परंपरागत ढांचा है और शिक्षा देने का जो हमारा परंपरागत तरीका है, उसके लिए अब कोई जगह बनने वाली नहीं है। ऐसे दौर में जो परंपरागत शिक्षा से ट्रेनिंग लेकर आए हैं और परंपरागत तरीके से का जो शिक्षण पद्धति है उसके सहारे जो शिक्षा जगत में मौजूद हैं, उनके लिए क्या संकेत आप देना चाहते हैं कि नई शिक्षा व्यवस्था किस तरह की बन रही है, और अब शिक्षक जगत को यानी प्रोफेसर्स को खुद, जो आप कहते हैं कि संभावनाओं की तलाश करना और संभावनाओं की बात करना ही शिक्षा है, और जबकि दूसरी तरफ ये आ रहा है कि आपको स्टूडेंट सेंट्रिक होना है, स्टूडेंट क्या चाहता है, कैसे चाहता है, नहीं चाहता है, और वो सेल्फ रेफरेंशियल भी हो रहा है, स्टूडेंट भी सेल्फ रेफरेंशियल है, शिक्षा भी स्टूडेंट के को केंद्र में रख करके स्टूडेंट रेफरेंशियल कर रहा है एक तरह से। तो ऐसे में शिक्षकों की नई भूमिका क्या होगी और शिक्षक अपने आप को कैसे तैयार करें इस नए दौर में? बहुत बड़ा प्रश्न है अरविंद जी आपका। इस प्रश्न पर मैं जो तीसरी अभी जो वर्तमान ज्ञान की परिभाषा में हम सभी लिपटे हुए हैं कि ज्ञान क्या है, अनुभव, संवेदना और संवेग और विचार का एक मिला जुला रूप है, और कोई भी शिक्षा अगर इन चारों तीनों पक्षों को स्पर्श करती है, छूती है या उनको उद्दीप्त करती है, तो हम मानेंगे कि ये ज्ञान की शिक्षा है। अब सवाल ये है कि ज्ञान जिसको कहते हैं ये व्यक्ति केंद्रित है, और उसमें व्यक्ति जो सीखने वाला है वो सीखने वाले की अवधारणाओं को समझना, ये हमको लगता है कि अध्यापक के लिए बहुत जरूरी है कि मेरा सीखने वाला कौन है। तो सबसे पहली सेंसिटिविटी है कि अभी तक हमें मानते थे कि अगर मुझे अपना विषय आता है तो मैं किसी को पढ़ा लूंगा। अब ये धारणा टूट रही है कि नहीं,
सिर्फ विषय के अलावा जो पढ़ने वाला है उसकी मनोदशा को भी जानना जरूरी है कि वो क्यों पढ़ने आया है। आप मैंने इसके ऊपर अपना जो अनुभव किया हुआ है, मैंने एमए के विद्यार्थियों से पूछा और हर साल मैं पूछता हूँ एक छोटे से प्रश्नावली के द्वारा कि आप मनोविज्ञान में परास्नातक या एमए करना चाहते हैं, आपके जीवन का क्या उद्देश्य है, उस पर उनको कुछ लिख करके देना है। 20% एवरेज विद्यार्थी ऐसे हैं, 15-20% जिनको पता है कि वो एमए क्यों कर रहे हैं। 80% विद्यार्थियों के पास तमाम दुनिया भर के कारण है कि हम मेडिकल में नहीं आ पाए, इंजीनियरिंग में नहीं आ पाए, वहां पर एडमिशन नहीं मिल पाया, ऐसे हम यहाँ पर चले आए। ये बाय डिफॉल्ट बाय यू नो जिसको कहते हैं कि वह किसी और कारण से आए हैं, वो उनकी फ्री विल या जिसको कहते हैं ना कि बाय चॉइस नहीं आए हमें। हम बहुत देर तक ये मानते थे कि जो एमए करने आया वो भी दिल्ली विश्वविद्यालय में, जहाँ एडमिशन इतना कठिन है और हमारे विषय में बहुत ज्यादा डिमांड है, वह निश्चित रूप से अपने उद्देश्यों से बिल्कुल लथपथ होगा, लोतप्रोत होगा, पर ऐसा नहीं हुआ है। तो ये बताता है कि पहला शिक्षक का उद्देश्य है कि वो अपने विद्यार्थी को जाने कि उसका उद्देश्य और उसकी मंशा क्या है। दूसरा कि जो हम विषय जानते हैं वह उस विद्यार्थी को भी बता सकते हैं जो इन्फॉर्म्ड है, और उसको भी बता सकते हैं जो इन्फॉर्म नहीं है। हमने अपनी शिक्षण पद्धति को ऐसा साधा है जिसको कि हम हर तरह के विद्यार्थी को पढ़ा सकते हैं, क्योंकि तभी हम उसकी पूर्ति। देखिए ये मार्केट का मेटाफर जो दिमाग में आ गया है कि विद्यार्थी नहीं रह गया, वो कस्टमर हो गया हमारे ज्ञान का। तो कस्टमर इज ऑलवेज राइट। अब कस्टमर इज ऑलवेज राइट एंड कस्टमर विल डिसाइड द बेस्ट। तो अब जितना ज्यादा दबाव शिक्षकों के ऊपर इस समय है, वो ज्ञान अर्जित करने का नहीं है बल्कि ज्ञान का बंटवारा करने में कि कैसे उस ज्ञान को दे सकते। अब इसमें तो तीसरी बात है डिस्कवर करने की, कौन सा विद्यार्थी लेक्चर सुन के जानना पसंद करता है, कौन सा विद्यार्थी जो है ऑडियो विजुअल के माध्यम से जानना चाहता है, और कौन सा विद्यार्थी अपने अनुभविक सेल्फ डूइंग के द्वारा जानना चाहता है, कौन सा विद्यार्थी क्रिटिकल थिंकिंग से ज्यादा, तो उसका प्रिफर्ड मोड ऑफ लर्निंग क्या है। और इसके लिए बाकायदा मनोवैज्ञानिकों के पास उपकरण है जानने के लिए, जिससे हम डीकोड कर सकते हैं कि व्हाट इज माय प्रेफर्ड मोड ऑफ लर्निंग, हाउ डू आई। जैसे अगर आप खुद भी अपने डिस्कवर करिए कि कितनी दफा कोई चीज सुन के याद आ जाती, श्रवण चिंतन मनन है जैसा उसमें बताया गया है हमारे कि किस तरह से सुनना मनन करना और उसके ऊपर निध्यासन करना, ये हमारी अपनी तरह की व्यवस्था है। बहुत सारी ऐसी चीजें, जैसे संस्कृत एक शब्द है, संस्कृत के श्लोक, मुझे संस्कृत के सारे श्लोक इसलिए मुझे याद हो गए हैं कि हमारे कजिन थे, वो मध्यमा और प्रथमा कर रहे थे संस्कृत के, और मेरे ही कमरे में रहते थे और सुबह 4:30 बजे उठ करके विद्या अभ्यास करते थे। तो संस्कृत के श्लोकों का वो जोर जोर से पाठ करते थे, मेरी नींद में बाधा पहुंचती थी, तो मैं सुन सुन करके उन श्लोकों को मुझे याद कर लिया। इसलिए मुझे माहेश्वर सूत्र भी याद है पाणिनि का, मुझे लौह सिद्धांत कौमुदी के भी बहुत सारे तरह के प्रकरण याद हैं। उसके लिए मैंने कोई प्रयास नहीं किया है, सिर्फ फोर्सिवली मेरे कान में वो लगातार जाता रहा। या पूजा के उनके बहुत सारे श्लोक याद हैं जो सुबह वो पूजा करते समय, मजबूरी ये थी कि मेरे पिताश्री ने उनको मेरे ही कक्ष में कमरे में रखा था, और वो भाई साहब 9 बजे सो जाते तो 4:30 बजे उठ के विद्याभ्यास प्रारंभ कर जाते। बाद में मैंने डिस्कवर किया कि ये जो ऑडियो बुक वाला आइडिया है, ये शायद बहुत सारी चीज, और मैंने बहुत सारी किताबें ऑडियो बुक के द्वारा सुनी, तो कुछ और व्यस्तता भी चल रही है और उसमें मुझे लगा कि अब मुझे पढ़ने का मन नहीं है, तो आंख बंद करके आपने ऑडियो बुक से सुन लिया। अब ये जो डिफरेंट तरह के सोर्सेज ऑफ लर्निंग है, ये विद्यार्थियों को मदद करना कि तुम डिस्कवर करो कि तुम कैसे पढ़ना चाहते हो। अभी तक जो हम पुरानी परंपरा में है वो चॉक एंड टॉक वाली परंपरा में, हम ज्यादातर जो पढ़ाने वाले लोग हैं वो ट्रेन हुए हैं चॉक एंड टॉक में, ठीक है। अब ये जो चॉक एंड टॉक के बजाय जो है वॉक एंड टॉक वाला जो दूसरा फॉर्मुलेशन आया हुआ है कि कैन यू वॉक द टॉक, कैन यू सिंबलाइज एंड पर्सोनिफाई द नॉलेज दैट यू कैरी, तो प्रिफर्ड मोड उसका विद्यार्थी। इसीलिए अब ये रोल एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज में जब हम टीचर को बताते हैं तो हम ये बताते हैं कि आपका काम सिर्फ कोर्स को कवर करना नहीं है, बल्कि विद्यार्थी को मदद करना है कि वो कोर्स डिस्कवर कैसे करे। अभी तक हम क्या कहते हैं, आप शिक्षक लोग आपस में बात करते हैं कि हमने कोर्स कवर कर दिया, मैं कोर्स मैंने नक्शा मैप चलने का रास्ता हमने ढक दिया, जबकि जरूरत है
कि हाउ डू वी हेल्प स्टूडेंट टू डिस्कवर देयर ओन कोर्स रादर देन टीचिंग द सेम कोर्स टू एवरीवन. कोर्स कवरिंग, ढक दिया हमने कोर्स को. अब ये जो फ्रेज है ये बताता है कि ये एक तरह के आइडियोलॉजिकल पोजिशन से आ रहा है ये मेटाफर, और अब इस मेटाफर को, कन्वर्सेशनल मेटाफर को बदलने की जरूरत है. एंड नाउ वी हैव टू फैसिलिटेट, विद्यार्थी को मदद करना है कि भाई देख मैंने पढ़ा दिया, अब तुम अपना कोर्स को डिस्कवर करो, उसकी गवेषणा करो, उसकी खोज करो. अगर यहाँ तक विद्यार्थी मोटिवेटेड है तो अपना कोर्स डिस्कवर कर लें. और हम में से जो लोग भी इस बात को समझ पाए और थोड़ा सा अलग कर पाए वो इसीलिए शायद आज अध्यापक हैं, क्योंकि उसको तो ये जो चुनौती है कि कैसे उनको अनुभव और संवेग के पास ले जाकर के हम चीजों को बता सकें, उनको मदद करें डिस्कवर करने में उसका प्रिफर्ड मोड ऑफ लर्निंग क्या है. देखिए पहले एक परंपरा हम लोग समय में चलती थी कि हम लोग ग्रुप रीडिंग या ग्रुप डिस्कशंस करते थे चीज़ों को करने के लिए. मैं अपना अनुभव बता रहा हूँ और उसने बहुत मदद की मुझे. हम लोगों का एक वीकली ग्रुप होता था जहाँ जो लोग भी नया पढ़ते थे वो नया शाम को बैठ करके हम लोग जो नया पढ़ा हुआ है, तो एक आदमी एक लेख या एक किताब ही पढ़ता था पूरे वीक में, लेकिन 10 लोगों के ग्रुप में हमको 10 किताबों के बारे में सूचना वहाँ मिल जाती थी. और उस समय नेट और व्हाट्सएप और ये सब नहीं था, मैं बात बता रहा हूँ लेट 70s की, जब मैं एमए कर रहा था. तो ये हम लोगों को लगा कि यार ये बहुत ही प्रैक्टिकल है और मित्रता भी होती थी और गपशप भी होता था. और हमें एक आदमी मुझे मेरे ऊपर एक ही किताब में पढ़ता था और उस समय ढेर सारे उपन्यास, और ये रहता था कि मुझे भी अपनी किताब एक तो चाहिए जो मैं वहाँ बात कर सकूँ, क्योंकि 2-2.5 घंटे सबको बात करनी है अपने अपने पढ़े और लेखों और किताबों के ऊपर. तो ये जो पेयर ग्रुप लर्निंग थी, जो कलेक्टिव लर्निंग थी, क्या उसके लिए है. और ये जो हमारा लगता है कि हम लोग पुरानी धारा वाले जो शिक्षक रहे हैं उनको इस नई धारा में नए कौशल शायद हासिल करने पड़ेंगे. और ये विचार भी कर रहे हैं, बहुत सारे लोग अडेप्ट कर रहे हैं कि कैसे चॉक एंड टॉक से निकल करके वॉक एंड टॉक पर आ जाए. तो अभी तो हम चॉक उठाया और डस्टर पर पढ़ा चले आए. अब विद्यार्थी को बेहतर मटेरियल उसके अपने आईपैड और फोन में अवेलेबल है, तो ही वॉन्ट्स यू टू गो बियॉन्ड दैट. और वो तभी है जब जो कुछ हमने पढ़ लिया, समझ लिया, वो आत्मसात हो गया है, तो जब हमसे निकलेगा तो उसमें हमारापन भी दिखाई पड़ेगा और शायद यही उसका आकर्षण बनेगा, ऐसा मैं सोचता हूँ. थैंक यू सर. एक छोटी सी जिज्ञासा थी, अगर आप कहें तो वो रख दूं आपके सामने. जी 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 बिल्कुल बताएं. जी सर, आपने बताया कि शिक्षा का जो वर्तमान परिदृश्य है हमें सेल्फ कंसेंट की तरफ ले जा रहा है, हमें भी, स्टूडेंट्स को भी, टीचर्स को भी, दोनों को फीलिंग सेंटर बनाने की कोशिश की जा रही है इसे. यह हमें खुद का अर्थ तलाशने की दिशा में ले जा रहा है. बाहरी राजनीतिक सांस्कृतिक इकाई से क्या इस तरह से बाहरी राजनीतिक सामाजिक सांस्कृतिक इकाइयों से हम नई को विमुख नहीं कर रहे हैं, या बाहरी राजनीतिक सामाजिक सांस्कृतिक संस्थाओं के प्रति एक विमुखता भी इसी शिक्षा पद्धति से पैदा नहीं हो रही है जो आने वाली और बनाई जा रही शिक्षा पद्धति है, और ये कहाँ तक सकारात्मक और ये कहाँ तक नकारात्मक. ये अरविंद जी, ये निरंतर चलने वाली एक परंपरा है और धारा है, और इस धारा में हर अवस्था में लगता है कि शायद संक्रमण का काल है, और इस संक्रमण का काल निरंतर चलता रहता है. अभी हुआ ये है कि मैं ऐसा सोचता हूँ कि चूंकि परिवर्तन की गति थोड़ी तीव्र हो गई, थोड़ी ज़्यादा हो गई है, और देश, काल, भूगोल सब कुछ बहुत तेजी से परिवर्तित हो गया है, और ये जो डिस्टेंसिंग का लॉस हुआ है, जो जो कुछ यहाँ अभी घटित हो रहा है, वो आप 30 किलोमीटर दूर बैठे हैं पर हम साथ साथ उसको अनुभव कर रहे हैं, तो ये जो देश काल का अतिक्रमण करने की क्षमता व्यक्ति के पास जो आई हुई है, इसने बहुत सारे संस्थागत, जो शिक्षा का संस्थागत रूप है उसको भी परिभाषित किया है. और आप इस क्राइसिस को एक्सपीरियंस कर रहे होंगे, अभी जो सेकेंड सेमेस्टर में विद्यार्थी हैं उनसे जिन्होंने कॉलेज नहीं देखा, मैंने अपने विद्यार्थियों से पूछा कि तुमने साइकोलॉजी लैब में, अभी सेकेंड सेमेस्टर पढ़ाना शुरू किया है, तुमने साइकोलॉजी लैब नहीं देखी हुई, तो उनका कहना है कि अच्छा साइकोलॉजी में लैब भी होती है, एमए में भी लैब होती है. तो हम लोगों ने तो यूनिवर्सिटी देखी नहीं, डिपार्टमेंट देखा ही नहीं, कोई टीचर कितना लंबा है, कितना छोटा है. अब आप देखिए कम्युनिकेशन का जो बेसिक प्रिंसिपल है कि जो सोर्स ऑफ कम्युनिकेशन है
उसका अनुभव बच्चे को अच्छा होना चाहिए। सारा अनुभव वर्चुअल हो रहा है, एक सेमेस्टर उनका हो भी गया और मुझे पूरी संभावना है कि दूसरा सेमेस्टर निकल जाएगा, भगवान न करे तीसरा भी निकल जाए। ऐसी स्थिति में ये जो सेंस ऑफ सेपरेशन है, आइसोलेशन है, ये और घनीभूत हो रहा है और यहाँ पर जो फीलिंग का लॉस है, जो कनेक्ट करने में, क्योंकि कनेक्ट करने में जो फीलिंग का लॉस होता है, क्योंकि जो ह्यूमन माइंड की बनावट है उसमें कंटिन्यूअस कैटेगराइजेशन चीजों का चलता रहता है, अनकॉन्शियसली कॉन्शियसली, क्योंकि उसी के माध्यम से दिमाग समझता है अच्छा है ये बुरा है, ये सुंदर है ये सुंदर नहीं है, ठीक लगा है ठीक नहीं लगा, ये अनकॉन्शियसली हमारे माइंड में लगातार चलता रहता है और यही तय करता है कि क्या टिकेगा और क्या नहीं टिकेगा। तो इस समय जो पूरा चल रहा है परिवर्तन का दौर, एक तो बहुत तेज हो गया है, दूसरा इसमें सेंस ऑफ आइसोलेशन एक एपिडेमिक की वजह से और बढ़ गया है, और दूसरा मेरे पूरा का पूरा मुझे शुभा है कि आने वाले समय में जब ये पेंडेमिक नहीं भी रहेगा तो हम में से बहुत सारे लोग जो नॉस्टैल्जिया में जीना चाहते हैं कि फिर पुराने दिन लौट आएंगे, पर मैं मानता हूँ कि पुराने दिन कभी लौटते नहीं हैं, और जब वो लौटते हैं तो नया कलेवर लेकर के लौटते हैं, और लौटते हैं सिर्फ हमारे दिमाग में, क्योंकि स्मृतियों के अलावा रियलिटी में कुछ लौटते नहीं है। तो आने वाले समय में भी ढेर सारा हिस्सा एजुकेशन का ऐसे वर्चुअली होने वाला है, और एक हिस्सा जो है वो शायद ऑफलाइन मोड में जाएगा जैसा करवट लेता हुआ समाज, क्योंकि बहुत सारे विश्वविद्यालयों में विदेश के जहाँ मेरे विद्यार्थी पढ़ा रहे हैं, आई आस्क देम, आई कीप चेकिंग देम व्हाट इज हैपनिंग टू देम। तो मेरे कुछ विद्यार्थी यूके के यूनिवर्सिटीज में पढ़ा रहे हैं जिन्होंने पीएचडी किए मेरे साथ, तो कह रहे हैं कि सब हमारी यूनिवर्सिटी ने कहा है कि आप न सिर्फ लेक्चर दीजिए बल्कि अपने लेक्चर को रिकॉर्ड करके अपनी वेबसाइट पर अपलोड करिए डिपार्टमेंट पर, विद्यार्थी अपने सुविधा के अनुसार से जब चाहेगा तब पढ़ लेगा। अब देखिए विद्यार्थी की सुविधा, जबकि शिक्षा पहले असुविधा उत्पन्न करने का ही नाम था, जमीन पर बैठ करके पढ़ो, ये अभ्यास करो वो अभ्यास करो, और आप याद करिए वो श्लोक जो विद्यार्थी के लक्षणों के तरह से बताए जाते हैं, श्वान निद्रा वकुल ध्यानम वाला जो श्लोक था कि आपको कैसे करना चाहिए। तो अब ये जो सुविधा विद्यार्थी को दी जा रही है, सो दैट स्टूडेंट कैन लर्न अकॉर्डिंग टू हिज और हर कन्वीनियंट टाइम, नाउ दैट इज रीडिफाइनिंग द एजुकेशन, और उसमें धीरे धीरे पढ़ाने वाला गौड़ हो जा रहा है और जो माध्यम है या जो पढ़ने वाला है प्रमुख हो जा रहा है। तो भूमिका तो बदलने के आसार नजर आ रहे हैं, हालांकि हमारा मन, चेतन मन, मानने को तैयार नहीं होता है कि नहीं ऐसा कुछ बदलने वाला है, हालांकि संकेत सारे वैसे ही हैं। लेकिन आप याद करिए कि जो इन संकेतों को नहीं पकड़ते हैं और विचारधाराओं के आधार पर परिवर्तन के संकेत नहीं पकड़ते हैं, मेरे पिताश्री जिनको खो दिया मैंने, प्रोफेसर थे, बहुत नोटेड थे, प्रतापी थे, लेकिन उन्होंने कभी इंटरनेट, कंप्यूटर या बैंकिंग या टेलीफोन, मोबाइल का प्रयोग नहीं किया, और बाद में उनको इस बात का अफसोस होता था कि किस मानसिक जड़ता की वजह से वो ऐसा नहीं कर पा रहे हैं, एंड यूज टू फील वेरी बैड एंड आइसोलेटेड अबाउट। और हम लोगों ने, मैंने भी 40 वर्ष की उम्र में कंप्यूटर करना और सीखना शुरू किया, क्योंकि मुझे लगा कि सर्वाइवल खतरे में पड़ जाएगा। तो जो संकेत मिल रहे हैं परिवर्तन के शिक्षा के जगत में, अगर हम उन, अब इंटरनेट ऑफ थिंग्स अगर आने वाला है या आ गया है, और 5G और 6G कंप्यूटर नेटवर्क होने वाला है, या इमोशंस मशीन लर्निंग के थ्रू इंडक्ट होने वाले हैं जहाँ की उसके एल्गोरिदम लिखे जा रहे हैं, तो ये बता रहा है कि शिक्षा तो रहेगी पर शिक्षा देने और शिक्षा पाने के तरीके बहुत तेजी से बदलने वाले हैं। इस पर निगाह रखना, एक इस पर एक पैनी दृष्टि रखना, एक समीक्षात्मक दृष्टि रखना जरूरी होगा, तभी शायद हम अपना रेलेवेंस जी पाएंगे, नहीं तो बहुत एलिनिएशन का अनुभव होने वाला है। मैं डरा नहीं रहा हूँ, मैं सिर्फ सावधान कर रहा हूँ, ऐसा मेरा मानना है। थैंक यू सर, बहुत-बहुत। कुमार जी पूछ रहे कि कुछ ऐसी फिल्मों के नाम सुझाएं जिनमें हमें व्यक्ति और समाज के मनोवैज्ञानिक पक्षों को जानने समझने में सुविधा हो। मेरे पास बहुत फिल्म का अध्ययन नहीं किया हुआ है, पर कुछ फिल्में हैं जिसमें कि सामाजिक स्थितियों का, और ये थोड़ी पुरानी है, और ये बता रहे हैं कि जब हम
फिल्मों की तरफ आकर्षित हो रहे थे अपने अंडर ग्रेजुएट और ग्रेजुएट डेज में। कुछ फिल्में उस समय की हैं, वर्तमान में आधुनिक में क्या फिल्में बन रही हैं, उसमें आप किस धारा के तरह से उसको देखना चाहते हैं, उसकी लिस्ट बनानी पड़ेगी। और इस काम में हमें लगता ये है कि अगर आप एक साइट में देखना चाहते हैं जहाँ की डॉक्यूमेंट्रीज भी हैं और वो साइट है वेबसाइट, वहाँ से फिल्में आप डाउनलोड भी कर सकते हैं, छोटी फिल्में, और उसमें जो क्लासिकल वर्ल्ड सिनेमा के जो मुख्य किरदार हैं, उस साइट का नाम है कल्चर अनप्लग्ड। जो लोग इसको जानते होंगे वो शेयर कर सकते हैं दूसरों से। अगर आप कल्चर अनप्लग्ड की साइट पर जाएंगे तो बहुत सारी डॉक्यूमेंट्री, बहुत सारी कंटेम्प्रेरी और बहुत सारी लेटेस्ट और शॉर्ट फिल्में वहाँ पे आपको सेंसिबल आर्टिस्टिक वे में, वो साइट मुझे काफ़ी पसंद है और वहाँ से मैं ढेर सारी फिल्में डाउनलोड की है अपने एजुकेशनल पर्पजेस के लिए, जहाँ मैं कुछ तरह के साइकोलॉजिकल थॉट और प्रिंसिपल्स को ज़्यादा अच्छे से विद्यार्थियों के साथ साझा कर पाता हूँ। कल्चर अनप्लग्ड की साइट से आप देख सकते हैं और डाउनलोड कर सकते हैं एक तो ये फिल्म है, और दूसरा आप जो नेटफ्लिक्स और जो एप्पल के उसमें इनकी जो कुछ डॉक्यूमेंट्रीज हैं जो अभी ये बता रहे हैं, और मुझे नाम नहीं याद आ रहा उसका टाइटल, जिसमें किस तरह से ये सारी साइट्स यूट्यूब और ये सारे हमारी अपनी प्रोफाइलिंग कर रहे हैं और एक बहुत बड़ा वर्ल्ड डेटा बैंक तैयार कर रहे हैं जहाँ वो हमसे ज़्यादा हमारी रुचियों के बारे में जानते हैं, उसको लेकर के एक डॉक्यूमेंट्री बनाई गई है, उसको भी आप देख सकते हैं। बाकी अपनी रुचि के हिसाब से अपनी फिल्मों का चयन करें, और ये फिल्मों का चयन करने में हमें लगता है कि ये गूगल या जो सर्च इंजन्स हैं वो इसको मदद कर सकते हैं। मेरे पास अभी कोई रेडी लिस्ट नहीं है कि मैं रेकमेंड कर दूं कि आप इन फिल्मों को देखें। सर एक क्वेश्चन है डॉक्टर राजेश कुमार पूछ रहे हैं कि क्या इंडियन सिनेमा हिंदी भाषा के लिए बहुत के ऊपर बहुत ज्यादा अफेक्ट कर रहा है। The question is that, that why Hindi society is today, do you think, gift of Indian cinema? मुझे सवाल मतलब सवाल शायद ये कि विनय जी asking that Hindi society today, do you think, is the gift of Indian cinema? He has given examples of movies like Thappar, Gals to the Insans and things like that. So is it in any way having an impact on the language that is being used now? निश्चित रूप से ठीक है। ऐसा है ना कि जब आप साझे की दुनिया क्रिएट करते हैं और अर्थ की दुनिया में साझेदारी लेके आते हैं मीनिंग के वर्ल्ड में, तो वो सारे फ्रेजेस प्रोवर्ब्स और मेटाफर्स जो टूल हैं उस साझे के, वो सारे फ्रेज मेटाफर और प्रोवर्ब्स भी आपके पास आते हैं जो फिल्मों से निकले हुए हैं, फिल्मों से चले हुए हैं। पर फिल्में कहीं ना कहीं अपनी भाषा समाज के समाज से ही उठाती हैं, समाज से परे तो नहीं है, क्योंकि उनकी सोच और चिंतन भी वो साझे और देश का। जहाँ किसी खास समय में हो सकता है कि वो शब्द, जैसे बम्बैया भाषा है, आमची भाषा जिसको बोलते हैं, वो उसको हो सकता है कि वो खास तरह के एरिया में बोली जाती हो। उस भाषा को फिल्मों में जब आप लेकर के आते हैं और उसका प्रचार प्रसार सारे हिंदी भाषी प्रदेशों में, क्षेत्रों में होता है, या विदेशों में भी जो लोग हैं उसका होता है, तो वहाँ पर वो भाषा यात्रा करती है, देश काल और भूगोल की सीमाओं के परे जाकर के वो यात्रा करती है। और अगर वो सहज रूप से उस अर्थ के साथ जुड़ती है जो अर्थ हमें आकर्षित कर रहा है, तो वो भाषा के ऊपर प्रभाव डालेगी। अब ये सही है कि गलत है, उचित है या अनुचित है, अब इसका विवेचन कई तरह से किया जा सकता है और इस पर मतभेद हो सकते हैं, क्यों, लेकिन ये एक तरह के गति को बताता है कि गति गतिशील है, जड़ नहीं हुई है, और मैं इसको स्वागत योग्य मानता हूँ, क्योंकि उसी चीज को आप देश काल में फ्रीज करके रख दें कि नहीं, शुद्धता का एक ही रूप है कि वो इटर्नल हो, शाश्वत हो, अपरिवर्तित रहे, तो मुझे लगता है कि परंपराएं जितनी गतिशील और जितने ज्यादा डायनामिक होंगी, उतना ही ज्यादा उनमें प्रगति या उतना ही ज्यादा उसमें प्रोग्रेस हो सकती है। तो फर्क निश्चित रूप से पड़ा है, और ये फर्क बाय रेसिप्रोकल है, जिसको कहते हैं सिम्बियोटिक रिलेशनशिप है, दोनों में, दोनों एक दूसरे को प्रभावित करते हैं।
अब हिंदी बिगड़ी है या हिंदी संभली है ये शायद भाषा शास्त्री ज्यादा बता सकते हैं मेरी तुलना में। सर बस एक लास्ट क्वेश्चन लेंगे, डॉक्टर जयपाल सिंह बहुत देर से एंड्रेस करके इंतजार कर रहे हैं, सो आई रिक्वेस्ट डॉक्टर जयपाल सिंह टू जस्ट आस्क दिस क्वेश्चन। ही हैज ऑलरेडी कॉम्प्लीमेंटेड यू दैट द क्वेश्चन दैट ही आस्क्ड इन द पास्ट ही इट इज बीइंग वेल टेकन केयर ऑफ बाय यू सर। डॉक्टर जयपाल सिंह एंड देन वी विल वाइंड अप द सेशन। सर मैं आपके मेरी आवाज जा रही है आपको सर? जी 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 जयपाल जी बताइए। मैं आपको पहले तो क्रांतिकारी अभिवादन करता हूं और उसके बाद हर जगह मुग्ध होता हूं, अभिभूत होता हूं। उसके बाद भी मेरे अंदर कई तरह के जो है आचार विचार और प्रश्न हमेशा उमड़ते रहते हैं। उस उमड़ने के बीच में एक सवाल मेरे मन में आया कि आज की जो शिक्षा व्यवस्था है जी बताएं, उस बदलने के बीच में ऐसा लगता है कि जो हमारी शिक्षा व्यवस्था है कहीं ऐसा तो नहीं है कि पारंपरिक पेशा से हमें अलग कर रही है, क्योंकि किसान का बेहतर बेटा अब किसानी करना नहीं चाहता। दूसरी बात, ऐसे कई सवाल जिनके जवाब आपने दिए हैं और मैं समझता हूं कि हर सवाल नदी के उस दूसरे छोर की तरह है जिसमें नए सवाल पैदा हो जाते हैं। आपके ही सवाल और आपके ही वो उत्तर मुझे फिर से नए सवाल सोचने के लिए विवश करते हैं और बार बार मैं ये सोचता रहता हूं कि इतना सुंदर व्याख्यान होने के बाद लगातार मैं सुनता रहूं, क्योंकि विचारों की गहराई में लेकर आप उतर जाते हैं और मैं समझता हूं कि इतनी बड़ी विचार की गहराई में उतारते हैं हमें कि शायद मनुष्य को डूबना नहीं चाहिए, तैर कर निकल जाना चाहिए। और बार बार आप तैर कर निकल जाने के लिए उपाय भी देते हैं। तो मैं चाहता हूं कि इस शिक्षा व्यवस्था पे जिसके बारे में आपने कहा कि इसकी परिवर्तन की जो गति है बहुत तीव्र है, वास्तव में क्रांति हो या परिवर्तन उसकी गतियां तीव्र ही होती है, तो इस तीव्रता के बीच में क्या ऐसा संभव नहीं है कि कुछ ऐसी व्यवस्था शिक्षा व्यवस्था बनाई जाए कि फिर उसी पारंपरिक पेशे से हमें जोड़े, सोचने के विवश करे। आपने पिताजी के उदाहरणों को भी हमारे सामने रखा कि वो टेक्नोलॉजी सर जयपाल सर प्लीज आप अपना क्वेश्चन पूछिए सर, सो दैट वी कैन वाइंड अप द सेशन सर। जी जी जी, और मैं क्षमा चाहूंगा, काल का प्रहार है वक्तव्य पर। जयपाल जी, आपका प्रश्न बहुत ही सामयिक है और एक अच्छे गुफ्तगू का, एक अच्छे बातचीत का मुद्दा बन सकता है, झंडा बन सकता है। मैं मानता हूँ कि शिक्षकों के बीच में जितना आग्रह हमें अपने क्लासिकल रोल को बनाए रखने का है, उतने ही हम लोग ओपन हैं नए परिवर्तनों को साधने के लिए। आज देखिए, हम सब लोग जो इस माध्यम में प्रशिक्षित नहीं हैं इंटरनेट के द्वारा पढ़ाने के लिए, गूगल क्लासरूम यूज़ करने के लिए, माइक्रोसॉफ्ट टीम यूज़ करने के लिए, या स्टूडेंट का असाइनमेंट ऑनलाइन देखने के लिए, हम सब लोगों ने धीरे धीरे अपने आप को अनुकूलित कर लिया, बहुत कम समय में अनुकूलित किया। तो मेरा ये मानना है कि हम सभी लोग इस अनुकूलन की जो मांग है, जो डिमांड है अडेप्टेशन की, उस डिमांड के हिसाब से अपने आप को ढाल लेंगे, क्योंकि हमारे पास अपनी समझ, अपने विषय को लेकर के जो समझ है वो इतनी पुख्ता जमीन पे होनी चाहिए कि उस जमीन से निकलने का या उस जमीन में परिवर्तन होने का, अब भूकंप आ जाए तो उसकी अलग बात है, लेकिन उस जमीन में परिवर्तन जब तक पांव हमने टिका रखा है, तो बाकी ये जो एडेप्टेशन है, ऑनलाइन क्लासेस ले लेना, परिवर्तन कर देना, विषय को स्टूडेंट सेंट्रिक बना लेना या विषय को सामाजिक प्रासंगिकता के ढांचे में ढाल लेना या विषय को कौशलों में बदल देना या विषय को आउटकम में बदल देना, ये सारे हमारे पास क्षमताएं हैं जिसमें हमें कर सकते हैं। इस सारे परिवर्तन का लेखक कौन है? अगर इसके मूल में आप जाएंगे तो इसके मूल में भी कहीं ना कहीं विचारक ही हैं, कहीं ना कहीं चिंतक ही हैं, कहीं ना कहीं शिक्षक ही हैं। अगर ये कौशल केंद्रित शिक्षा दी जा रही है तो
तो उसका निर्माण भी कुछ तरह के शिक्षक ही कर रहे हैं, उसकी डिमांड तरह तरह के सोर्सेस से आ रही है। तो अब ये जो हमारी अथॉरिटी किसी वजह से शिक्षक होने की वजह से है, उस अथॉरिटी में जो अभी तत्काल डिमांड है वो है एडेप्टेशन और क्रिएटिविटी की, कि अगर हम एडेप्टेबल हैं, अगर हम अपने आप को नए चुनौतियों में समायोजित कर सकते हैं और उसके अलावा उसमें सृजनशीलता ले आ सकते हैं, क्रिएटिविटी ले आ सकते हैं, तो विश्वास करिए ये समय के हर दौर में इसकी बदलती रही है। और आज जो मांग हुई है उसका चूंकि टाइम फ्रेम छोटा है इसलिए वो बहुत तेज और गहन लगती है, पर मेरा मानना है कि चूंकि हम जिस जमीन पर अपने विषय को पढ़ाने को, अपने विषय को जानने, अपने विषय को समझने के लिए जिस जमीन पर खड़े हैं, वो जमीन हमारे पांव के साथ बिल्कुल टिकी हुई है और वहां से कोई भी परिवर्तन की जो मांग होगी उसमें जो हमें डर है कि क्या हम अपनी अथॉरिटी लूज कर जाएंगे, तो मुझे लगता है कि हम अथॉरिटी अपनी लूज नहीं करेंगे बल्कि हम अपनी अथॉरिटी के नए व्याकरण गढ़ लेंगे, इतनी क्षमता है हमारे अंदर। और जब नए व्याकरण गढ़ लेंगे तो हम उसमें अनुकूलित भी हो जाएंगे और अपनी प्रासंगिकता भी बनाए रखेंगे, ऐसा मैं सोचता हूँ। और ऐसा करने के बहुत सारे प्रमाण भी हमारे पास। अभी आप देखिए, अभी जो ऑनलाइन बायजूस की क्लासेस चल रही हैं या जो खान एकेडमी की जो क्लासेस चल रही हैं, उसका आप विज्ञापन देखिए, उसमें बता दिया गया है कि अब लर्नर पार्टनर है, नया फ्रेज दिया जा रहा है। और अभी इसके ऊपर बहुत तेज प्रतिक्रिया नहीं आई हुई है, लेकिन अभी तक हमें मानते थे कि स्टूडेंट जो है वो अभी तक हमने स्वीकार नहीं किया है कि नहीं, ये कोऑपरेटिव एक्ट है। टीचिंग एजुकेशन नॉलेज इन लर्निंग इज अ कोऑपरेटिव एक्ट। इट इज नॉट ओनली द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ ए टीचर टू इम्पार्ट नॉलेज, बट इट इज द इक्वल रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ लर्नर एंड टीचर टू क्रिएट नॉलेज। सो ये जो चेंज हुआ है, हमें लगता है कि इस चेंज के प्रति हम अनुकूलित हो रहे हैं और अब इसको कितने हम सृजनात्मक ढंग से अनुकूलित होंगे ये हमारी सफलता का मार्ग बताएगा। धन्यवाद। बिफोर आई प्रपोज माई वोट ऑफ थैंक्स ऑफिशियल, आई जस्ट रिक्वेस्ट सर, मेरे को उनके चेहरे पे पहले ही आपका व्याख्यान सुनने के बाद मुस्कुराहट दिखाई दे रही है, सो आई रिक्वेस्ट आवर प्रिंसिपल सर टू जस्ट से अ फ्यू वर्ड्स। थैंक यू अंजलि। सर, जैसा कि हमेशा होता है, बेहद रोचक और गंभीर और ज्ञानवर्धक व्याख्यान। और मैं तो हमेशा, मैंने पहले ही कह दिया कि ज्ञान की खिड़कियाँ खुल जाएंगी, और आपके व्याख्यान से जिन लोगों ने ज्ञान की खिड़की को बंद कर रखा होता है तो एक तेज हवा के झोंके से वो खिड़की खुलती है और झकझोरती है हमको कि अब आपको इस तरह से भी सोचना है। और मुझे इस व्याख्यान में प्रतिभागियों को क्या दिया ये तो वो बताएंगे और उनके कमेंट्स बता रहे हैं, लेकिन मुझे बहुत कुछ दिया और साथ में ये भी दिया कि बदलती शिक्षा पर भी एक रिफ्रेशर कोर्स करने की आवश्यकता है। yes, बदल रही है जिस तरह, बिल्कुल, तो उस पर भी एक रिफ्रेशर कोर्स अब कराने की जरूरत है। और मेरा अगला टारगेट अब वही होगा और इसकी प्लानिंग मैं आपके साथ ही करने वाला हूँ। तो मैं तो हमेशा इस बात का कायल हूँ, जितनी बार आपको सुना है, एक नयापन, एक नए विचार, एक नई स्फूर्ति, एक नई ताजगी, एक नया सुगंध, मतलब एक नए प्रवाह में बह जाता हूँ आपके व्याख्यान के साथ। और विषय को एक नए नजरिए से सोचने का की जिज्ञासा आप बढ़ा देते हैं, ये इसके लिए मैं जितना भी आपका आभार व्यक्त करूं और धन्यवाद में ये कम होगा। बहुत बहुत आभार और धन्यवाद सर, हमारे कॉलेज की तरफ से, हमारे आयोजन समिति की तरफ से। बाकी तो औपचारिक धन्यवाद अंजलि देंगी, लेकिन जयपाल ने सही कहा, मैं भी अभिभूत हूं आपके इस व्याख्यान से। और जितने ये पूरे के पूरे लगभग 50 सत्र हमने किए हैं और हर एक सत्र में एक अलग तरीके से बातचीत होती रही है, लेकिन एक बिल्कुल अनछुए पहलू को जिसमें शिक्षा और सिनेमा कैसे कब और कहाँ साझा हो जाता है, कैसे यथार्थ और कैसे शिक्षा और साहित्य जो कल्पना की एक दुनिया बनाता है और वो भी साझा होकर के यथार्थ बन जाता है, और इस तरह से बहुत सारे संवेदना और संवेग को
वाकई आपने अपने व्याख्यान से हमारी संवेदना को जोड़ लिया अपने आप से और हमारे संवेग को जगा दिया और हमने विचार की उत्तेजना पैदा कर दी। इसके लिए वाकई आपका बहुत आभार धन्यवाद सर। और अंजलि आप अब आप बोल सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू सर। थैंक यू सर। थैंक यू फॉर ऑल द कॉम्प्लीमेंट्स फ्रॉम यू एंड सर। सर ने बहुत ही सुंदरता से शिक्षा की आधुनिक अवधारणा में सिनेमा और साहित्य का महत्व दर्शाया है अपने व्याख्यान में। सर ने बड़ी सटीकता से सिनेमा की कई सारी डेफिनेशन भी दी। सिनेमा को उन्होंने एक दर्पण की तरह बताया जो वास्तविकता को परिवर्तित करने का माध्यम बताया। They also described cinema as reflectors of the view of its maker and as a tool to teach certain kind of understanding in the minds of viewers. Cinema के अनुसार सही मानों में समाज को संगठित करने और सहयोगिता की भावना का प्रतिरोपण करने में महत्वपूर्ण रोल प्ले करती है। Sir has also discussed how cinema is used in area of psychology as a teaching pedagogical tool. Sir has also highlighted through examples from the different stages of knowledge and education. Sir has rightly stated that knowledge is equal to sensitivity into emotions. Narrating and expressing type of a human is different, as pointed out by Sir, is really thought-provoking. Objective, subjective, intersubjective realities can be explored through education only, as discussed by Sir in his deliberation. Sir has analyzed how cinema is used for describing different human emotions, feelings, thoughts, expressions, etc. Sir ke anusar cinema bahut sati tarah se shiksha mein feelings, manviya drishtikon ko sambodhit aur shiksha ko santulit karta hai. Cinema saanjhe ki samajh sthapit kar arth ka nirman karta hai jo samaj ke liye bahut zaruri hai. Sir sahi mein hame antarman mein jhaank kar hi dekhne ki zarurat hai ताकि हम अपने प्रश्नों के उत्तर जान सके। सर हैज स्टेटेड दैट इनोवेशन एंड क्रिएटिविटी इज अ बज़वर्ड इन द मॉडर्न एजुकेशन। सिनेमा इनवोक्स इमोशन, दैट इज व्हाई मोर अपीलिंग इन एजुकेशन। सर हैज टच्ड अपॉन इन एन इलैबोरेटिव वे इमोशनल बायोकेमिकल डिस्चार्जेस इन बॉडी, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, डिजिटल सिनेरियो इन एजुकेशन एंड सिनेमा व्हिच इज वेल स्टेटेड बाय ऑल। Thank you, sir. And we really are truly agreeing with you that definitely we are moving from the role of chalk and talk to walk and talk, and we all teachers must work and ensure that we are able to imbibe these changes that are there. Thank you, sir, for such a nice deliberation and discussion. I, Dr. Anjali Gupta, on behalf of IQAC Atmaram Sanatan Dharma College, and on behalf of TLC Ramanujan College, and on my own behalf, I'm really thankful to you, sir, for gracing this occasion with your benign presence. Thank you, sir. With this, we come to the end of this session. And thank you to all. We'll meet again at 1:30 for the Thank you, Arvind.